We'll be first getting a brief overview of science, how to approach it specifically for the prelims part, what are the issues that people usually face in science, and then our today's lecture will be focused mostly on space technology. What are the basics that you need to know about space, which will help you in understanding the current affairs part, and then we'll move on to current affairs of space technology. So first, can you give me a background about yourself? Which attempt is this your first time you will be appearing for CSE? First attempt, how many of you are first attempters? No one. Second? Three people. And yours, which attempt it will be? Third. And yours? Third attempt. So, I hope that nobody is first attempter. So, you have studied science at least once or you skipped it. The more interactive this lecture is because every student is different and needs of every person is different. So, the more interactive this lecture is, the better it will be for you guys. Because I know everything, that's the reason I'm here teaching you. So, I don't know what you don't know. And there is so much of science, right? So, and in between the lecture as well, when I'm explaining any point and you think that you are not getting it, so don't please, it's a humble request, don't keep quiet. Interrupt me in between and make sure that you are able to understand that point. Okay? Then? Actually, I'm basically an engineer, but I cannot attend most of the questions I attempt in science and that was wrong. So, most of the questions are wrong. That's not an issue, that's an outcome. It means that you have some issues in your preparation. So, did you study science or did you thought that you are an engineer, so I'll be able to attempt it? And you straight away went on to questions. I was very confident, but from other topics, I used to attempt most of the questions and my wrong answers were minimal. So, when you attempt, say, polity, you must be studying Lakshmikant or some other book, say, D.D. Basu, and then attempting polity. This is not engineering paper. Your engineering branch paper and this science paper is completely different. So if you think that you are an engineer and without studying anything, which is not your fault because there is no material such as Lakshmikant for science and there can't be. So without studying anything, if you think that you will be attempting questions and you will be getting them right just by virtue of being engineers, it's a very big fault. Because if that were to be the case, then you will be at an advantage with respect to other people who are not engineers. UPSC doesn't ever want that. It wants to create a level playing field. If history questions were such that history honors person will be at an advantage to you, then obviously more history honors people will get in. UPSC doesn't want that, right? UPSC wants a generalist, not a person from a particular branch. So, if you think, irrespective of whether you are an engineer or not, if you think that you have studied a particular subject in your graduation and by virtue of that you'll be able to attempt it, then your thinking is wrong. Okay? First, let me get this out of your minds. Or koi issue aaya ho aapko science mein? Any other issue? Not able to analyze the thing, those cases. Wo hum karenge. That's the issue in almost every subject. And the way to analyze all subjects is different. So, wo hum address karenge har subject ke liye alag se. If you don't tell me your issues, then we will not be able to address it. There are some issues which are general. I will be addressing those irrespective of you ask me or not. But uske alawa, if there is a particular issue, I will encourage you to answer it. The issue can be that I have never studied science as well. Despite of being an engineer, I have never studied science and I don't know what to do. That's also an issue. But please speak up. Bas. If you start from the basic, it's very nice. Theek hai. So, let's come to the curriculum and the needs of science for you to score in science portion of prelims. Okay? First, you must understand that this portion is very wide in scope. Say, polity. So, 90 or 95% of polity, it's covered in M. Lakshmikant. If you read it, it's almost certain that 95% of polity questions you will be able to attempt. But in case of science, the scope is so very wide that it's almost impossible to cover that scope first and second. If you attempt to cover that scope, then
only in science will take 2 months and you won't have time left for other portions. So in prelims, you will have to do smart study. What does smart study means? You need to analyze how they ask questions in science. Is there a pattern to it? And study according only to that pattern. So going by that, there are two things in science: current affairs and static part. Most of the science questions that you will encounter will be based on current affairs part. So how to approach science is, you take one magazine of any coaching institute. If you decide to study here, then you can use this institute's magazine as well. You should know each and everything, the majority of things in that current affair respected to science, and some basic background of static related to that particular current affair. So even your static portion will change from year to year. That being said, some things will be news almost every year. So they are a part of permanent static. For example, Indian space program. We conduct so many of space launches that each and every year this will be in news. So this is a part of static that you must understand, and without understanding it, if you are attempting current affairs, then you will not be able to understand those current affairs as well. Second, how to remember. The problem which I have seen in students is how to remember science. That we are not able to understand in the first place, then how to remember it? So the answer to that question is that usually the difficulty you face in remembering something is because of the fact that you are not familiar with it. You don't understand it. And you just try to mug it up. So that's the problem. What you need to do is, you need to try to understand it, and some things are exceptions. That a general rule is, fundamental rights are for all people, and there are some fundamental rights that do not apply to foreigners. So you just remember those fundamental rights which do not apply to foreigners. Rest you understand that they are applicable to all of them. So similarly in science, what you try to do is, you develop a general understanding, and some things you remember as exceptions. Then when I'm talking about remembering, when I'm talking about current affairs, so this is the magazine that you have got. This is some 40 odd pages. Are you supposed to remember each and everything in these 40 pages? No. Then why we have given you these 40 pages? These 40 pages have been given to create a context in your mind. If you understand, remember only three things in a topic, if we give you only three lines, then it becomes a sort of mugging up exercise. You need to have proper context as well to understand it, so that remembering it becomes much more easier. That's the reason. Another problem that student typically faces, how to decide which things to remember and which not to remember in the end. For example, the whole M. Lakshmikant you don't need to remember. You only need to remember selected things out of it. So that we'll discuss, and we'll try to develop an understanding through this class of how much to remember for prelims point of view. Okay. So material ka issue, I hope that it will be addressed by the end of this class. What is the material that you need to read for science? Some most material will be current affairs magazine of that particular year. Then there is some material of biology which you need to study. I'll recommend it highly that you study it. Why? Because prelims is a very uncertain examination. Every year, geography used to be a very big part of prelims. But last 2-3 years, geography, there is hardly 1 or 2 questions. But this year, maybe there will be 15 questions out of geography. And you can't question UPSC, ki aisa kyun ho gaya. So, aisa ho sakta hai ki biology, they have not been asking for 4-5 years. But before that, there used to be at least 5 questions out of biology. And 5 questions is a lot. Even one question can make or mar an entire year. So instead of completely leaving biology, I'll recommend you to study 2 days for it. And in 2 days, you'll be able to gain sufficient knowledge that if 10 questions come, you'll be able to answer 8 of them. So for biology, I'll recommend Anita Prasad. 9th and 10th standard. This will take hardly 2 days for you to study. How to study it? It has many tables in it. You just need to remember those tables. For example, what are the vitamins, major vitamins, what is their common name, where are they found, and what are their uses, what are the diseases. Similarly, which is the largest cell found in human body, which is the smallest cell found in human body. When we speak of organ transplantation or eye transplantation,
which is the part of eye that's actually being transplanted. What do you mean by myopia? What do you mean by hypermetropia? These are some very general questions that you'll be finding in that book, in tables. So, each and every table you should go through from Anita Prasad. Is it necessary? No, nothing is necessary. Is it highly recommended? Yes. Then in context of overall prelims examination, what is the place of science? What, why some amount of guidance is needed in sciences? Usually, that people skip it entirely. They think that we are engineers, we will be able to solve science. They mark questions of Lakshmikant, questions of history, they mark correctly, but they skip science, and in that there at least 10 questions are asked in science each year. So if you mark them wrongly, or if you do not attempt them, then the competition, level of competition is so high that the chances of your selection decrease exponentially. So in prelims, the common funda of clearing this exam is you should know at least what other people are knowing, and a bit above that, then you will be able to clear prelims. So in reading Lakshmikant or in reading spectrum, you are not improving your chances in clearing prelims. You are just doing the bare minimum. If you do not do that, then surely you won't be able to clear prelims. But if you are doing this, then you are doing something that other people are not doing. So you are greatly improving your chances of clearing prelims. So when you should study science, ideally, is it's not that you have not completed your polity or you have not completed your history and you are studying science. That's counterproductive as well, because they'll form a bulk of your paper. Science will form 10 questions. But once you have studied them, they are necessary but not sufficient. After that, you will have to need to study science. Theek hai? Material ho gaya. Most questions are wrong. We'll tackle through test as well and through this as well. For example, once you read this and once you go through the class of space technology, 95% of questions that will be asked in paper, you will be able to solve. Not analyzing will cover. How to remember it, we'll see through this document as well. Then one more common point that I'll stress upon before starting the class is how to attempt the question of science. So UPSC doesn't demand heroic feats from you. It doesn't demand something that's extraordinary. It does just demands ordinary things. So in polity or in history, the UPSC demand of UPSC in terms of the degree of knowledge of it is high. If UPSC is asking three statement questions, they'll expect you to know all three statements in it, or at least you should know two statements in it to get them correct. But in science questions, that's usually not the case. Either the question will be very, very easy, in which UPSC will demand you to know all three of the questions, or the question will be a bit on the tougher side, but one of the statement will be easy. So when you see the UPSC questions, past year UPSC questions, and when you analyze them, one major issue that students do is they fall on the extreme end of spectrum. Either they do not attempt science at all, or they skip it completely, or what they do it is they over prepare on science, that they are spending 10 days on science. So they think that they should know everything that's been asked in UPSC. Suppose last year you were not able to clear prelims due to your science portion, then next year you will prepare only science, thinking ki this year I should know each and every statement of science. And the kind of questions UPSC is asking, it doesn't require you to know all three of the statements. Even if you know one statement in science question, then also the options will be formulated in such a manner, 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, then 2 and 3, then 1, 2 and 3. So if you are able to know that first statement is incorrect, you will be able to eliminate the options, and without knowing anything else about the question, you will be able to come at an answer. In UPSC, you'll have to analyze science questions in other way than you analyze polity questions. You'll have to analyze polity questions in other way than you have to analyze history questions. So that's an approach that we'll build through test as well as through this discussion as well. Are there any doubts so far, or any other issues that you were not able to think of earlier? Yes, no. The more you interact, the more beneficial it will be for you. Okay. Now let's come to the basic of today's agenda. That's
space technology. So how many of you have a background in engineering or in science? 1, 2, 3, 4, 5. So both of you don't have that background. Let's first discuss orbits and satellites. What is an orbit? साइंस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड ऑर्बिट तो पता होगा. पाथ ऑफ रिवॉल्विंग व्हाट प्लैनेट्स. सो ऑर्बिट इज से दिस इज अ प्लैनेट विच इज स्टेशनरी. सो द पाथ विच अ रिवॉल्विंग बॉडी अराउंड इट टेक्स दिस इज नोन एज एन ऑर्बिट. व्हेन अ बॉडी revolves around another fixed body, there are two major forces on it. What are those two major forces? Centrifugal and centripetal force. Out of this figure, which is the centripetal force and which is the centrifugal force? Outside is centrifugal force, inside is centripetal force. Okay. You must have in childhood, you must have taken an object and you must have rotated it around you. And as soon as you are let go of your thread, then that object falls off far away from you. Is that right? So that falls far away. Why does it do that? Because of this centrifugal force. Whenever an object rotates around another object, that object is you in my example, then there will be a centrifugal force acting on it. But if there is a force acting on it, then why doesn't it right now, why does it move in this direction? Why doesn't it just moves away like this? That is because another equal and opposite force is acting on it, which we call as centripetal force. Okay? The only thing that you need to remember is one force is attracting it towards that object, that is centripetal, and the other force is away, that is centrifugal force. Okay? So this body can be artificial or can be natural. If in case it is artificial, then it's a man-made satellite. If it's natural, then it's called a moon. So Earth has moon, Saturn has moon, other planets also have moons. Okay? Now depending upon this distance from the fixed planet, there are multiple kinds of orbits. There can be infinite kinds of orbits depending upon two things. A, what is the height of that satellite? And B, what is the inclination of that satellite? So, say this is the Earth, this is its equator, and this is the satellite. Then, if the satellite is moving in this direction, we say its inclination is 0 degree. That is, it is exactly above the equator and its height is the distance from surface of Earth. So depending upon the height, we can classify satellites into three categories. Lower Earth orbit, medium Earth orbit, higher Earth orbit. Kahin bhi, anywhere, if you are not able to understand, you should raise your hand and you should interrupt me in between. If you do not raise your hand, if it goes above you, then there is no use of sitting in this class in the first place and you will not be able to answer the questions. That's the reason that you are not able to answer the questions in prelims, because you are not able to understand it. Please pass it on. Whatever we have discussed till now, is it clear? Haan, nahi, yes, no. Is it clear? They won't ask you directly this in prelims. They can ask you in either multiple statement question. They can ask you which kind of satellite is which. Or this information will be required you to answer those questions which they ultimately ask in prelims. So this is very basic knowledge and this is very necessary knowledge.
This is perhaps the most important part of our class today. Okay. So, lower Earth orbit satellites. Now, what is the purpose that we send satellites into space? You don't need science background or you don't need particular knowledge to answer these. Resources, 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 communication. Or basic. Weather monitoring. Or kuch. Navigation. Navigation. Kya? Navigation. How does satellite help in navigation? GPS will get information. GPS ke liye. What's the basic purpose of sending satellite is either that satellite can help us view objects in space. We are able to see the other planetary bodies or other objects in space through that satellite, or that satellite helps us monitor the Earth in some way. We are able to observe the Earth. Okay? That's the most basic two purposes that a satellite can have. Or the third purpose is to carry out experiments in space. These are the three purposes that a satellite can have. So, while viewing the Earth, let's take the second case right now, that we want to send a satellite to observe the Earth for these purposes, for resource mapping, for weather monitoring, for navigation. Are you able to understand? So, suppose we are able want to send the satellite, then there can be two possible uses of sending that satellite. Either we want to see the whole of Earth using just one satellite, or we are not interested in whole of Earth, we are interested just in seeing the place in which we live. Okay? The first kind of satellite which I talked about is called polar satellite. What is it used for? It is used for viewing the whole Earth through a single satellite. Okay? And the second satellite that I talked about was geosynchronous satellite. What's the direction of Earth's rotation? Direction of Earth's rotation is west to east. So, Earth is rotating in this manner. Okay? Now, if you want to see whole of the Earth, then what do we do is, why is it known as polar satellite? Because its direction of orbit is 90 degree. Its inclination, when its rotation is west to east, exactly in parallel direction to Earth, we say its inclination is 0 degree. So, equatorial plane is the plane with respect to which we measure our inclination. Theek hai? Jaise ki, yahan pe my angle is 90 degree. Why? Because I am making 90 degree angle with this surface. So, similarly, if a satellite rotates in this plane, I call it as a polar orbit or a 90 degree inclination orbit. How does it view the whole Earth? Koi bata sakta hai? Matlab, now it's not science, now it's common sense. Earth is moving from west to east. And this is moving like this. So, when the satellite is here, it will be able to see this part of Earth. When satellite is here, it will not see the longitude, which is the same longitude, because Earth will also have moved. By the time that satellite reaches from point A to point B, the point B which was here, it will move here as well. So effectively, the satellite will be able to view multiple latitudes as well as multiple longitudes. Are you able to understand this? Is there anyone who is not able to understand this? These things are crucial. You should not mug this up. Okay? So, that is how a polar satellite is able to see whole of the Earth. How? That by the time satellite moves from here to here, Earth has also moved from here to here. This point has also moved from here to here. Because Earth is rotating like this and satellite is moving like this. So, both of them are moving parallelly. Right? These polar satellites, we have seen mathematically that they
this centripetal and centrifugal forces are balanced when these are placed in lower earth orbits. What is lower earth orbits? This is orbit at a distance less than 2000 kilometers from earth surface. Then the second kind of satellite is geosynchronous satellite. This is a kind of satellite that, for example, I am living in India. I do not care what is happening in US, but I need to see India daily and at each point of time. At 10 o'clock, I should be able to view India from a satellite. At 10:30 also, I should be able to view India. But if that is my requirement, then polar satellite is of no help to me. Why? Because polar satellite may be directly above India at 10 o'clock, but at 10:30 it will be above some other country. At 11 o'clock it will be above some other country. So if I need to see the whole earth with respect to this satellite, then polar satellite will help me. But if I need to see only India, then this won't help me. So this second kind of satellite that I need is geosynchronous satellite. What does this geosynchronous satellite do? This geosynchronous satellite moves on an equatorial plane, that is, its inclination is exactly 0 degree. Its inclination can be anything, but it moves exactly at the same speed as Earth's rotation. So when it's moving at the same speed as Earth's rotation, then it will be at the same longitude with respect to Earth. Why? Do you understand what we mean by longitude? What is longitude, do you understand? So, we say Earth's rotational speed is how much? Kitni? Geography, have you studied geography? 23.5. What is it? It's inclination of Earth's axis. It's not rotation speed of Earth. चलो मान लेते हैं x मान लो इसकी rotational speed अभी के लिए या मान लो 100 किलोमीटर पर आर इट्स रोटेशनल स्पीड इज देन दैट मींस दैट दैट लॉन्गिट्यूड इज ट्रैवलिंग 100 किलोमीटर पर आर ईस्टवर्ड्स राइट सो इफ देयर इज सर्टेन सैटेलाइट व्हिच इज आल्सो ट्रैवलिंग 100 किलोमीटर पर आर ईस्टवर्ड्स देन विद रिस्पेक्ट टू दैट लॉन्गिट्यूड दैट सैटेलाइट विल अपीयर स्टेशनरी आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस दैट इज द होल कॉन्सेप्ट ऑफ जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट दैट इट्स मूविंग इन सिंक विद आवर जियोलॉजिकल बॉडी That is Earth. So, geosynchronous satellite. Then, there is a third kind of satellite, but its inclination can be anything with respect to equatorial plane. So, let us suppose its inclination is around 60 degree. So, the speed of the satellite is same as Earth's rotational speed, right? But the angle is different. Earth is rotating from west to east. It's not going exactly west to east. It's going from southwest to northeast, right? So if we see with respect to that longitude, the satellite will not appear exactly stationary. It will be appearing as if it's moving from north to south, right? Are you able to understand this? So, geosynchronous satellites are helpful in the way that they are exactly at the same longitude. For example, if I see from Delhi, India, then it will be at the same longitude with respect to Delhi, India all throughout the year. But it will not be on the same place in the sky. I will see it moving northwards or southwards. Okay? But there are certain applications for which I need satellites which are north-south. Wala. Wo samajh nahi aaya. अर्थ वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है अर्थ इज रोटेटिंग फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट ठीक है मान लो 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से घूम रही है यहाँ से एक ट्रेन जा रही है यहाँ से आप जा रहे हो अगर दोनों सेम स्पीड से घूम चल रहे हैं इफ बोथ आर ट्रेवलिंग बाय द सेम स्पीड यू विल सी एज इफ द ट्रेन इज स्टेशनरी विद रिस्पेक्ट टू यू राइट द सेम कंसेप्ट इफ यू अप्लाई दैट अर्थ इज ऑल्सो ट्रेवलिंग और यू आर ऑल्सो ट्रेवलिंग देन विद रिस्पेक्ट टू अर्थ यू विल अपियर स्टेशनरी राइट That is in the case of if this inclination is 0 degree. ठीक है? तो with respect to a particular longitude, you will be always directly overhead. But if this inclination is say 30 degree,
then also you will be traveling along the same longitude. Why? Because you are traveling on the same speed, but with respect to some point on this longitude, for example, say the point is X, the point X will see you are traveling like this. So when the longitude was here, you were here. Now the longitude is here, but your angle is 30 degree. So you will seem to be here. So with respect to this point, it will think that you have moved northwards. Then it will come here, but you are here. So it will see you moving further northwards. Are you able to understand now? So with respect to a longitude, a geosynchronous satellite will seem as if it's moving north and south in the sky. Its longitude is same, but it's moving in north and south direction. Okay? So this means your thing, this is third type of satellite. No. Some satellites which have angle zero also. I got your doubt. We are coming to that. So then there is a third type of satellite, which is particular case of this geosynchronous satellite, in which this geosynchronous satellite is a set of satellites which have the same rotational speed as Earth. Its inclination can be anything, right? In particular case, when this inclination is 0 degree, then those satellites are known as geostationary satellites. What are this? They are stationary with respect to Earth. So what's their application? Now if you can think of geostationary satellite ki kya application hogi? What will be an application of such a body which is always overhead at the same point all throughout the year? Kya? TV. Why? Yes, we want. How does TV work? TV ke andar aap dish TV lagate hain, upar ek antenna lagate hain. Why does it work? Aap mat bataiyega abhi. Bolo. How is it connected to satellites? Satellite, what they do is they beam that dish TV signal directly to your dish antenna. That is how they work. So why do we need geostationary satellite in that cases? Agar wo nahi hoga, to different points of time the satellite will be in different direction with respect to you. So aapko hamesha apni dish ko align karte rehna padega, ya fir us dish mein apne aap ek motor honi chahiye jo apne aap use align karte rahe. But if you see in daily life, to kya aapke dish mein waisi koi motor hoti hai? Kya aapke dish mein ek jagah, kya sabki dish ek jagah align hoti hai? Sabki dish ek hi direction mein align hoti hai. Exactly. Why is that? Because वो satellite जो ऊपर है वो exactly उसी position पे है और वो हमेशा उसी position पे रहेगा. So if you remember this, then geostationary satellite are used in the places where we need that satellite to be in the same point with respect to Earth. Are you able to understand it now? Suppose we want to see the weather of Delhi. How do we see the weather of Delhi? If you have seen the news reports, then you will be seeing that there is a satellite image of our country. So how do we get that image? We click that photo from that satellite and that satellite beams it back to us. So in we need continuous update of our weather. Aisa nahi hai ki aaj mujhe weather ki update mil gayi aur fir agle saal chahiye next. Nahi hai na aisa. Mujhe aaj bhi 10 baje chahiye, aaj 10:30 bhi chahiye, aaj 11 bhi chahiye, aaj 11:30 bhi chahiye. Isiliye weather monitoring satellites are geostationary satellites. Theek hai? Which will be polar satellites? Resource mapping satellites. In case we want to see the resources across entire Earth, they will be polar satellites. So now if they ask you ki which kind of satellite is which, or they give you an application ki GSAT-7A was recently launched. So first, if they give just the application and not the name, you should be able to analyze whether that will be polar satellite or geostationary satellite. ठीक है, दो ही categories आपके लिए आप मान लो. ठीक है, कोई doubt अभी तक? आप बताओ आपको क्या लगता है, क्या difference है अभी तक जो हमने बात करी है उसके respect में? कुछ भी, थोड़ा भी? One extreme,
one extreme end of the spectrum is polar satellite, which we use when we want to map out the whole of Earth using just one satellite. The other extreme of the spectrum is geostationary satellite, in which we want to map out only a single portion of Earth using one satellite, and that one satellite will be on that single portion throughout the year. So, geosynchronous satellite, it maps out not a particular portion but a larger area. Why? Because it moves north to south. But overall, it's on a particular longitude only. Okay? You can't map out the whole of Earth using a geosynchronous satellite because it will be over only a particular longitude. So, you won't be able to map out other longitudes. ठीक है, लॉन्गिट्यूड क्या होते हैं, ये एक लॉन्गिट्यूड हो गया, ये एक लॉन्गिट्यूड हो गया, ये एक लॉन्गिट्यूड हो गया. सो फॉर अ पर्टिकुलर सैटेलाइट से आई एम मैपिंग दिस लॉन्गिट्यूड, देन दिस सैटेलाइट विल बी एबल टू मैप ओनली दिस लॉन्गिट्यूड, व्हेयरएज अ पोलर सैटेलाइट विल बी एबल टू सी होल ऑफ द अर्थ, एंड जियोस्टेशनरी सैटेलाइट विल बी एबल टू सी ओनली दिस पॉइंट ऑन दिस लॉन्गिट्यूड. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड नाउ? कोई डाउट हो पूछ लो, समझ ना आया हो वापस से कर सकते हैं हम. ठीक है, because you won't be able to get these directly in books, or it will take a lot of time to understand this as well, and this is really needed. Shall we move on? So polar satellites, we have mathematically seen that they are in lower earth orbits. Geosynchronous satellites are in higher earth orbits at a particular distance from earth. That distance is 36,000 kilometers. This number you should know and you should have that in memory. ठीक है, at 36,000 kilometer the speed of satellite is such that its rotational period around the earth is same as rotational period of earth. ठीक है, what is rotational period of earth? क्या क्या 24 hours. एक दिन कितने दिन में होता है? How does day and night work? This is sun, this is earth, this earth is rotating about its own axis. So when say this is earth, this is place A, this is place B, earth is rotating like this, this is sun. So when this place A is in front of earth, there is day on this place and there is night on B. In 24 hours, in 12 hours A goes to B and B comes to A because of rotation. So B there is daylight and A there is night. In 24 hours, again, A comes back to its original position. So, rotational period of Earth is 24 hours. ठीक है? 24 hours नहीं है rotational period of Earth. Earth का rotational period is 23 hours 56 minutes. That's the reason that we have leap year once in 4 years. क्यों? क्योंकि 23 hours 56 minute करते हैं, तो हमारा हर रोज का time जो है बहुत complex हो जाता है measure करना. इसलिए हमने कहा कि 24 hours है, और जो 4 minute का हर रोज change होता है, वो हम इकट्ठे अकोमोडेट कर देते हैं 4 साल में एक बार. ठीक है, वन एक्स्ट्रा डे वी हैव फॉर इट वंस इन एवरी 4 इयर्स. तो द पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट विल बी 23 आवर्स 56 मिनट्स, और आगे कुछ सेकंड भी होता है, आई थिंक 4 सेकंड्स होता है पर मैं श्योर नहीं हूं. ठीक है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कौन सी हाइट का होगा? Now these are the questions that if you are understanding or if you are not sleeping, you should be able to answer. Geosynchronous कौन सी orbit में था? Higher Earth orbit में था. What I have said about geostationary orbit, the geostationary satellite, these are a particular kind of these satellite. तो अगर ये 36,000 kilometer पे है, तो ये भी 36,000 पे होगा. तो ये higher Earth orbit में होता है. ठीक है? These are the things that are very critical for you to understand. मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ. नहीं समझ में आ रहा है तो पूछो, समझ में आ रहा है तो आप you should be able to answer. ठीक है? It's highly recommended that you make notes because अभी समझ में आ रहा है पर फिर आप घर जाओगे और भूल जाओगे. And you'll, if you are understanding these things for the first time, then you need to revise them as well. Otherwise, they will become muddled up things again. Now we have discussed the basics of satellite. So, let's come to India satellite program. How do we launch these satellites?
we launch these satellites by using particular vehicles known as satellite launching vehicles. So depending upon the orbit that we want to launch these vehicles in, there are two kind of satellite launch vehicles. One is PSLV, one is GSLV. What is PSLV? See, as we say, you are not here to clear prelims. Aapka aim prelims clear karna nahi hai. Aapka aim UPSC ka civil services exam clear karna hai. You won't gain anything when you clear prelims. Interview bhi clear karna hai, aapko mains bhi clear karna hai. You should be confident enough. You can be wrong. Nobody is here to criticize you. Aur aapka mazak udane ke liye nahi hai koi bhi. It's beneficial if you are wrong, but you speak out. Theek hai? Jab bhi kuch lage, bolo. If now you are not able to gain confidence enough, then when will you gain that confidence? This is a very safe environment. Nobody will ridicule you here. Polar satellite launch vehicle. This is geosynchronous satellite launch vehicle. What's the height to which this will launch a satellite? आपसे आप एक भी आंसर नहीं करोगे. Less than 2000 kilometer. What's the height that this satellite will launch? आपसे आप एक भी आंसर नहीं करोगे. हाँ. 36,000 kilometers. Out of these two launch vehicles, which should have higher power? अभी सब आप बोलो. Which satellite? Geosynchronous satellite launch vehicle will have higher power. Why will it have higher power? Because it has to send that satellite to a higher height. अगर आपको when you are throwing a ball, अगर आपको थोड़ी सी हाइट तक फेंकनी है तो आपको कम पावर यूज करनी पड़ती है. ज्यादा हाइट पर आकर आपको थ्रो करना है तो आपको ज्यादा पावर यूज करनी पड़ेगी. दैट्स कॉमन सेंस, राइट? तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल रिक्वायर्स लोअर पावर. बट देन अगेन, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इज जस्ट अ मशीन, राइट? दिस, ये जो कॉन्सेप्ट हैं जो मैंने आपको बताए, दीज आर ह्यूमन क्रिएटेड कॉन्सेप्ट. ऐसा कुछ असली में एग्जिस्ट नहीं करता है कि यहाँ पे एक अलग से किसी ने लाइन से ऐसी ऑर्बिट बना रखी है. ऐसा तो नहीं है ना, असली में तो कुछ नहीं है. ये हमने अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाई है. तो कैन आई यूज पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल टू लॉन्च सैटेलाइट्स इवन इन जियोस्टेशनरी ऑर्बिट? यस. व्हाई कांट आई? व्हाट इज दिस एसेंशियली? ये ऐसी चीज है जिससे मुझे इतनी पावर मिल रही है. दिस इज अ सैटेलाइट through which I am getting an a sufficient amount of power so that an object is able to go up in space. So polar satellite launch vehicle is essentially a launch vehicle which is used to launch satellites of lower weight. Theek hai? And this is used to launch satellites of higher weight. Now which satellite was developed first by ISRO? Which satellite launch vehicle will ISRO develop first? Chandrayaan. Nahi. Out of these two types, one or two? PSLV. Why? Low energy. Yeah. So ISRO developed PSLV first. Chandrayaan 1, it's not a satellite launch vehicle. It's a satellite. So Chandrayaan 1, when it was required to be launched, we needed some satellite launch vehicle to launch it, right? So out of these two, when ISRO was established, first it developed PSLV. Then as its capabilities increased, it developed GSLV. Okay? In PSLV, there are four stages. This is a thing that you need to remember. First stage is solid fuel. Second stage is liquid. Third stage is again solid. Fourth stage is again liquid. Okay? This is a thing that you need to remember.
What do you mean by stage of a satellite launching vehicle? How does a satellite launching vehicle functions? A very very basic answer. ऐसा नहीं कि अच्छा ये मोटर लगी हुई है वो हो जाता है. It provides a certain amount of energy to the satellite. ठीक है. How does how do I throw a ball up in the atmosphere? I am providing some amount of energy by my hand. ये कर रहा हूँ ना मैं. इसी motion को करने के लिए हम satellite launch vehicle का use करते हैं. ठीक है. पर इट हैज इट्स ओन वेट एज वेल. राइट. सो एंड सैटेलाइट इज से दिस इज द सैटेलाइट एंड दिस इज द सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल. सो हाउ डज इट प्रोवाइड एनर्जी टू द सैटेलाइट? इट बर्न्स एंड इट क्रिएट्स सम थ्रस्ट एंड थ्रू दैट इट प्रोपेल्स इटसेल्फ अपवर्ड्स एंड थ्रू दैट बिकॉज सैटेलाइट इज ऑल्सो अटैच टू इट satellite also goes up. ठीक है. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस? सो वंस इट हैज एम्प्टीड इट्स दिस स्टेज देन दिस इज जस्ट अ डेड वेट ऑन इट. ये तो जल गया ना, तो बचा हुआ तो बस खाली वजन है इसके ऊपर. तो सेटेलाइट जैसे जैसे ऊपर जाता है एटमोसफेयर में वो कुछ कुछ पार्ट डिटैच करता रहता है अपना. इसीलिए हम कहते हैं कि चार स्टेज है सेटेलाइट में, कि पहला फर्स्ट स्टेज जलेगा और फर्स्ट स्टेज डिटैच होकर गिर जाएगा अर्थ पे. सिर्फ तीन स्टेज का बचेगा सैटेलाइट कुछ हाइट पे. फिर सेकंड स्टेज जलेगा और सेकंड स्टेज भी डिटैच होके गिर जाएगा. ठीक है, समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? तो इसीलिए फोर स्टेज बोलते हैं. एवरी पीएसएलवी दैट यू विल सी विल बी अ फोर स्टेज सेट लॉन्चिंग व्हीकल. ठीक है, वैसे ही जीएसएलवी इज अ थ्री स्टेज लॉन्चिंग व्हीकल. फर्स्ट स्टेज इन इट is solid, second stage in it is liquid, third stage is in it is cryogenic. This you need to remember. Four stage, three stage, solid, liquid, solid, liquid, cryogenic. This is very important. Teen statement jab main keh raha hu, if you only know this, you will be able to answer at least one statement of that thing. But to know this, this background was necessary. ठीक है, वी आर एमिंग टू सेंड अ पर्सन ऑन इन द स्पेस थ्रू विच मिशन? कौन सा यान? गगनयान. यू नो अबाउट द गगनयान मिशन? पीएम मोदी इन दिस इज वेयर रीडिंग न्यूज़पेपर्स कम्स इन. पीएम मोदी इन हिज दिस ईयर्स रिपब्लिक डे स्पीच ही अनाउंस दैट इंडिया विल बी सेंडिंग पीपल टू द स्पेस ऑन इट्स ओन by 2022. ठीक है, using गगनयान. So if we have to use if we have to send people in space, which launching vehicle will we use and why? आप नहीं बोलोगे? First और second दो option है. Which launch vehicle will you use? First. Why? Because of the atmospheric level for the air pressure. But I told you that either of these two vehicles can be used for either of the orbits. The only difference is this is of higher power. So which vehicle should we use? We will use aur kisi ka koi answer? First, second, kyun? GSLV. Why? So more energy to escape from. When we send people to the moon, the people to space, the weight of the satellite will increase dramatically. Why? Because we'll be sending some 70 kg people to space first. Second, we'll not only sending that person, we'll also send food for him. Right? Second. Third, we'll not only send that person and food for him, the satellite will also have many safety equipments, because that person will not be able to survive if the temperature is beyond a certain limit. So we can't let that temperature above that certain limit as well. So the weight of that satellite will increase dramatically, right? If the weight of that satellite increases dramatically, then PSLV will not be able to launch that satellite into space. Why? Because its weight is limited. Okay, that is why when we are using Gaganyaan, we will be sending
आउट पीपल थ्रू GSLV, ठीक है। अभी तक हम बस ऐसे ही बातें कर रहे थे, अभी मैं बता देता हूँ आपको कि क्या क्या वेट है इसका। GSLV कैन सेंड 4000 केजीज टू जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट, ठीक है। 4000 केजीज तक कोई भी सैटेलाइट को हमें जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में सेंड करना है तो GSLV कैन डू इट। PSLV कैन सेंड अप टू 1400 केजी टू जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट। ठीक है, हाँ, तो लोअर अर्थ ऑर्बिट तक मैंने आपको पहले क्या बताया था कि दीज ऑर्बिट्स, ऐसा नहीं है कि किसी ने लाइन ड्रॉ कर रखी है स्पेस में अर्थ के अराउंड। ये ऑर्बिट तो हमारी बनाई हुई है ना, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल तो हमारा है ना, तो हम इसको पोलर ऑर्बिट पे लॉन्च करने की जगह जियोसिंक्रोनस पे लॉन्च कर सकते हैं। बस फर्क क्या होगा, बिकॉज दैट हाइट इज हाई इन केस ऑफ जियोसिंक्रोनस, सो इट विल बी एबल टू कैरी लेस वेट, है ना। आई हैव सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी विद मी, इफ आई एम सेंडिंग अ फुटबॉल अपवर्ड्स देन आई विल बी एबल टू सेंड दैट फुटबॉल टू लेस हाइट, से ओनली दिस मच हाइट, इससे ऊपर मैं फुटबॉल को थ्रो अप कर ही नहीं सकता। बट इफ आई एम एबल सेंडिंग अ टेनिस बॉल अपवर्ड्स आई विल बी एबल टू सेंड इट टू अ मोर हाइट, राइट। इतना समझ में आया सबको? नहीं आया तो बताना, हाँ या ना कुछ तो बोल दो यार, आया ना। सेम केस यू सी हियर कि व्हाट इज पोलर सैटेलाइट लॉन्च, व्हाट इज पोलर ऑर्बिट, दैट ऑर्बिट इज अ हायर ऑर्बिट, सो आई कैन सेंड अ लाइटर ऑब्जेक्ट टू अ हायर ऑर्बिट और आई कैन सेंड अ हैवियर ऑब्जेक्ट टू अ हायर ऑर्बिट, ठीक है। या तो मैं लाइटर सैटेलाइट लूं और उसे पोलर ऑर्बिट तक भेज दूं जो कि नीचे है, या मैं हैवियर सैटेलाइट लूं और उसे लाइटर सैटेलाइट को मैं हायर ऑर्बिट तक भेज दूं, सॉरी, और हैवियर सैटेलाइट को लोअर तक भेज दूं। बात तो सेम ही है ना, समझ में आया आपको? आया? एक एक से पूछने का बार बार टाइम नहीं मिलेगा, किसी को नहीं आया तो बताओ, और आया तो हाँ बोलो जल्दी, लिमिटेड टाइम की क्लास है भाई, ठीक है। तो PSLV कैन सेंड 1400 केजी टू जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट और अराउंड 5000 केजीज टू पोलर ऑर्बिट। वैसे ही GSLV कैन सेंड 4000 केजीज टू जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट और 10000 केजीज टू पोलर ऑर्बिट। समझ में आया? आया? तो अब हमें इन जनरल आवर एक्सपर्टीज इज मोर इन पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स बिकॉज वी हैव डेवलप्ड देम अर्लियर, सो नाउ व्हाट वी कैन डू इज वी कैन यूज देम इन केस ऑफ इवन फॉर दिस दीज काइंड ऑफ ऑर्बिट्स। दीज नंबर्स बाय द वे दीज आर जस्ट टू गिव यू अ रफ आइडिया, ऐसा नहीं है कि कभी कोई PSLV से किसी ने 5001 केजीज का कर दिया और आप फिर मेरे पास आ गए कि सर आपने तो 5000 तक का बताया था। दीज आर हेयर टू गिव यू अ रफ आइडिया, ठीक है। एंड व्हेन वी वांट टू सेंड सम, दिस इज कि ऐसा नहीं है कि ये PSLV नाम है इसका और ये पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, सो इट विल ओनली सेंड ऑर्बिट्स सैटेलाइट्स इनटू पोलर ऑर्बिट्स, ऐसा नहीं है। इट कैन सेंड सैटेलाइट्स लेस देन 1400 केजीज इवन टू दिस जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट, ठीक है। Now, if I want to send a satellite of 1000 kgs to geosynchronous orbit, which one should I use out of the two? Which? 1000 kg na? Haan. PSLV. Why? Because it's a lower power, it's cost efficient. Yeah, because it is lower power and cost efficient. Theek hai? Samajh mein aaya aapko? Toh, generally, as far as we can, we try to use PSLV. Why? Because first, lower power, second, cost efficient, third, we have used it extensively for the past 50 years, so we have higher amount of expertise,
हायर अमाउंट ऑफ एक्सपर्टीज है, इसका मतलब देर आर लेस चांसेस ऑफ इट बीइंग फेलिंग. ठीक है, व्हेन द वेट ऑफ सैटेलाइट इज हायर देन वी हैव नो अदर चॉइस बट टू यूज जीएसएलवी. ठीक है, थर्ड थिंग इज टिल नाउ वी डिड नॉट हैव दिस क्रायोजेनिक स्टेज. दिस क्रायोजेनिक स्टेज वी हैव ओनली रिसेंटली डेवलप्ड एंड वी आर स्टिल टेस्टिंग इट. तो इसमें फेलियर भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, पीएसएलवीज में फेलियर नहीं होते हैं. तो जितने आप सैटेलाइट्स में पढ़ेंगे कि दे सेंट 100 सैटेलाइट्स इन वन लॉन्च, दे विल बी पीएसएलवी. व्हाई? बिकॉज पीएसएलवी में अगर आपको इतनी एक्सपर्टीज आ गई है कि यू कैन प्ले अराउंड इट विद इट. वंस आपने 90 भेज दिए, फिर आपने 100 भेज दिए, फिर आपने 110 भेज दिए, जीएसएलवी में अभी हमारी इतनी एक्सपर्टीज आई नहीं है. इट डजेंट मैटर वॉट द नंबर ऑफ सैटेलाइट्स इज, वॉट मैटर्स इज इट्स वेट. ठीक है, वॉट इज दिस क्रायोजेनिक स्टेज, वॉट डू वी मीन बाई इट? कोर, कोल्ड. क्रायो मीन्स कोल्ड. यू आर राइट, डू नॉट बी अंडर कॉन्फिडेंट, यू आर कंप्लीटली फ्री टू बी रॉन्ग. But just say something with logic. What this cryo means is cold. So cryogenic stage uses a gaseous fuel which has been frozen in a frozen state. So जब मैं किसी गैस को फ्रीज कर रहा हूँ, मैं उसका वॉल्यूम कम कर रहा हूँ, राइट? समझ में आ रहा है इतना आपको? उसका वॉल्यूम, कोई गैस पूरे कमरे में जितनी गैस भरी हुई है, अगर मैं उसे कंप्रेस करता रहूं, उसका वॉल्यूम कम हो रहा है. व्हाट इज एसेंशियली आई एम डूइंग इज आई एम एक्यूमुलेटिंग अ लार्ज अमाउंट ऑफ फ्यूल इन दिस स्मॉल अमाउंट ऑफ स्पेस. आई हैव ओनली दिस स्पेस इन अ सैटेलाइट. इन अ लॉन्च व्हीकल स्पेस एंड वेट इज अ वेरी क्रिटिकल क्राइटेरिया. उस लॉन्च व्हीकल का खुद का भी तो वेट होगा ना, और जब वो लॉन्च कर रहा है, अगर उसका ही वेट मान लो 10,000 किलो हो गया, तो विल दैट बी एन एफिशियंट लॉन्च व्हीकल? नो, इट वॉन्ट बी एन एफिशियंट लॉन्च व्हीकल. बिकॉज उसको तो हमें ऊपर भेजने का पर्पज ही नहीं है ना. वॉट वी वॉन्ट इज टू सेंड इट सेटेलाइट इन टू स्पेस. लॉन्च व्हीकल हमारी मजबूरी है क्योंकि सेटेलाइट खुद से नहीं जा सकता ऊपर. तो वैसे ही वी वॉन्ट टू मिनिमाइज द वेट ऑफ दिस होल थिंग. ठीक है, इफ वी वॉन्ट टू मिनिमाइज द वेट ऑफ दिस होल थिंग, आई हैव टू ट्राई टू मेक द लास्ट स्टेज मोस्ट एफिशियंट. सो दैट इज वाई आई यूज अ क्रायोजेनिक स्टेज इन द एंड. वाई? बिकॉज इट यूजेस गैशियस फ्यूल्स, but it has compressed them to a very very low volume, low temperature and low volume. ठीक है, तो this stage is in GSLV and this we have just now launched, just now developed. We are still testing it. ठीक है, अब ये मैंने आपको PSLV और GSLV बताए थे. This is a generic understanding of it. बट ऐसा नहीं है कि जो पीएसएलवी हम 50 साल पहले यूज़ कर रहे थे वो हम आज यूज़ कर रहे हैं. पहले हो सकता है कि हमने सिर्फ दो ही स्टेज का बनाया हो और आज हम चार स्टेज का यूज़ कर रहे हैं. पहले के जो स्टेज थे उसके हिसाब से फिर पीएसएलवी सीए, पीएसएलवी एक्सएल, पीएसएलवी एक्सएक्सएल, ये सब हो जाता है. दीज आर नॉट नेसेसरी फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. ठीक है, अगेन वन थिंग इज साइंस इज ऑल्सो नॉट टू ओवर स्टडी. हमें स्पेस साइंटिस्ट नहीं बनना है. ठीक है, अब we are sending many space missions. Do we use a generic PSLV for all of them? They might have their own circumstances, they might have their own needs as well. So depending upon those space vehicles or those satellites that we need, we sometimes give some modifications to our satellite launch vehicles, such as we use strap-on motors. What do you mean by strap-on motors? Whenever we do not know meaning of some term, we will try to understand meaning by the name of that term. What do you understand by strap-on motor? This doesn't need science knowledge. Strap on the motor. हाँ, we literally strap on the motor to the satellite. कि ये satellite है, यहाँ पे ऐसे motor बांध दी बस. ठीक है, अगर कोई मेरा 1400 kg तक की limit बताई थी मैंने, पर suppose I want to send a 1500 kg satellite. Do I use a GSLV? No, I do not use a GSLV. Why? Because GSLV से मेरी बहुत ज़्यादा cost बढ़ जाएगी उसकी launch की. So what I use is, I use only a PSLV, but I also use a strap-on motor. So in questions,
आपको कहीं कहीं ये दिख जाएगा कि फोर स्टेप ऑन मोटर सारा टेस्ट, तो डायरेक्टली यू कैन अज्यूम दैट दे आर वट एवर दे आर गिविंग इज राइट. ठीक है, वट दे विल मेक द क्वेश्चन रॉन्ग इज कि पी एस एल वी और उसमें थ्री स्टेज लिख दी, फिर वो गलत होगा. पी एस एल वी में हमेशा चार स्टेज होगी, जी एस एल वी में तीन स्टेज होगी. ठीक है, इतना समझ में आया अभी तक? कोई भी डाउट? थोड़ी अंडरस्टैंडिंग आई स्पेस प्रोग्राम्स की? इस अंडरस्टैंडिंग के बिना आपको हर इंडिविजुअल स्पेस लॉन्च याद करना पड़ेगा, विच इज अ हर्क्यूलियन टास्क विच यू वुड नॉट बी एबल टू डू. तो या तो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करोगे, या आप क्वेश्चन गलत करोगे, या आप तुक्का मारोगे, या फिर आप एक महीना लगाओगे साइंस को याद करने में और फिर भूल जाओगे. जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, पोलर ऑर्बिट कौन सी होती है? अगर ये इक्विटोरियल प्लेन है, ऐसे कोई सैटेलाइट मूव करे उसे हम कहते हैं पोलर ऑर्बिट. क्यों? क्योंकि अर्थ मूव कर रही है ऐसे, वेस्ट टू ईस्ट. ठीक है, कोई डाउट है अभी तक? कई, लेकिन यहां तक हम सन के बारे में नहीं सोच रहे थे, सन अपना इधर उधर घूम रहा है. ठीक है, लेकिन पोलर ऑर्बिट में क्या इशू होगा कि से सैटेलाइट यहां पर है और यहां पर सन है, तो सैटेलाइट को नहीं, से सैटेलाइट यहां कहीं पहुंच गया, यहां पर सन है तो सैटेलाइट को डे टाइम पे ये ऑब्जेक्ट दिखेगा, राइट? पर कहीं पे सैटेलाइट जाएगा जहां पे नाइट टाइम पे वो अर्थ के ऊपर होगा, समझ रहे हो? क्योंकि अभी तक सन को तो हमने कंसिडर ही नहीं किया था, कहीं ना कहीं तो नाइट टाइम पे भी होगा वो अर्थ के ऊपर. तो इससे क्या होता है, नाइट टाइम पे हम अर्थ को ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए वी विल नीड अ सर्टेन अमाउंट ऑफ इल्यूमिनेशन ऑन अर्थ. तो पोलर सैटेलाइट में हम हल्की मॉडिफिकेशन करते हैं ऑर्बिट में. पोलर सैटेलाइट की ऑर्बिट कितनी होती है? पोलर ऑर्बिट की इंक्लिनेशन कितनी है? कितनी है? अगर आता है, लगता है आता है तो बोलो, डोंट बी अंडर कॉन्फिडेंट. 90 है, सही बोल रहे हो. अगर सही बोल रहे हो तो फिर इतना डर क्यों रहे हो यार? एट मैक्स गलत हो जाएगा तो मैं कुछ कहूंगा थोड़ी ना. तो व्हाट वी हैव सीन इज मैथमेटिकली, इफ दिस ऑर्बिट इज 98 degree, देन इट्स नॉट एग्जैक्टली पोलर, राइट? व्हाट डज 98 degree मीन्स? दिस इज 0 degree, दिस इज सम 30 degree से, दिस इज 90 degree. सो दिस काइंड ऑफ ऑर्बिट, ये है 98 degree. अगर मैं वापस से बनाऊ, this is 98 degree. So this orbit I called it as a special orbit which I called sun synchronous orbit. ठीक है, what does sun synchronous orbit means? It is an orbit which is similar. जी अच्छा, it is an orbit which is similar to, आप अपने आप में पास कर दीजिए. Take one and pass it to the people behind it. Which is very similar to polar orbit. Sirf 8 degree ka hi fark hai. What is the additional advantage to it? The additional advantage to it is in the same similar position with respect to sun as well. So, say whenever there is 10 a.m. in Brazil, ya New Delhi maan lo. New Delhi mein, jab bhi 10 a.m. hoga, to koi सेटेलाइट जब सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में होगा, वो सेम पोजीशन पे होगा एक लैटिट्यूड के रिस्पेक्ट में. व्हाट डू आई मीन? दिस इज से देर इज अ पर्टिकुलर सेटेलाइट ए, देर इज अ पर्टिकुलर सेटेलाइट ए विच इज डायरेक्टली ओवरहेड न्यू दिल्ली एट 10 एएम टुडे. इफ इट इज इन सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, देन इट विल बी डायरेक्टली अबव Delhi at 10 a.m. tomorrow as well, at day after tomorrow as well. ठीक है, कि सन के और अर्थ के रिस्पेक्ट में वो हर रोज सेम पोजिशन पे सेम टाइम पे होगा. समझ में आया? इतना समझ में आ रहा है? इससे फायदा क्या हुआ हमें? जियो स्टेशनरी
जियो स्टेशनरी में और इसमें क्या फर्क है? जियो स्टेशनरी के केस में वो हमेशा न्यू दिल्ली के ऊपर है, चाहे 10 है, चाहे 11 है, चाहे 12 है, चाहे 1 है, चाहे 2 है, लेकिन सन सिंक्रोनस के केस में वो हमेशा ऊपर नहीं है, वो सेम टाइम ऑफ डे पे ऊपर है। तो यानी कि अगर आज मुझे 10 बजे वर्सेस कल 10 बजे में कंपेयर करना हो तो मैं जियो स्टेशनरी ना यूज करके इस सेटेलाइट को यूज कर सकता हूँ, ठीक है, सन सिंक्रोनस सेटेलाइट को। इन रियलिटी पोलर ऑर्बिट इज नॉट यूज एज मच एज सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, ठीक है। आपके पर्पस के लिए दो टेक्निकली दोनों में हल्का सा डिफरेंस होता है, पर यू कैन अज्यूम दीज टू टू ऑलमोस्ट मीन द सेम, ठीक है। पी एस एल वी टू विच ऑर्बिट डज इट सेंड आउट द सेटेलाइट? इट सेंड्स आउट नॉर्मली टू इधर पोलर ऑर्बिट और सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, और इट कैन सेंड आउट ऑल्सो टू जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, बट देन इट विल सेंड आउट लोअर मास और हायर मास? लोअर मास, ठीक है। इतना समझ में आ गया? कोई डाउट अभी तक? बिल्कुल भी। हाँ, तो इसीलिए तो डाउट, इसीलिए तो दिक्कत आई हमें, इसीलिए हम पोलर सेटेलाइट का यूज नहीं करते क्योंकि वो डार्कर साइड पर फोकस नहीं कर पाएगा। तो हम ऐसा करते हैं कि पोलर सेटेलाइट में मॉडिफिकेशन कर देते हैं, 90 की जगह उनका एंगल 98 कर देते हैं। ये एंगल कहाँ से आया? ये एंगल हमने एम्पेरिकली डिटरमाइन किया है मैथ से, जो हमारे स्कोप से बाहर है। पर 98 डिग्री जब आता है तब हमारा सन के रिस्पेक्ट में भी सिमिलर पोजिशन हो जाता है सेटेलाइट का, तो हमेशा रोशनी के अलॉन्ग मूव करेगा, ठीक है। समझ में आया? इतना बस, इतनी ही अंडरस्टैंडिंग काफ़ी है, ठीक है। अब विद दिस बैकग्राउंड एंड दिस अंडरस्टैंडिंग लेट अस सी द करंट अफेयर्स। दिस इज हाउ यू आर सपोज टू रीड ऑल ऑफ द साइंस। कि अगर आपको एक डेढ़ घंटे की अगर अंडरस्टैंडिंग हो गई, ओनली बाय दिस अंडरस्टैंडिंग यू विल बी एबल टू आंसर सम एटलीस्ट 50% क्वेश्चंस ऑफ स्पेस। फॉर द रेस्ट यू विल हैव टू रीड करंट अफेयर्स, प्लस इन रीडिंग करंट अफेयर्स यू डू नॉट नीड टू मग अप दोज करंट अफेयर्स। नाउ इफ यू हैव heard the class, not slept through it, and if you are able to understand the class, you should be able to understand those affairs, I hope, ठीक है। इसमें भी देखेंगे कि सब याद करना है या क्या क्या याद करना है, ठीक है। फर्स्ट टॉपिक PSLV C40। नाउ वन डाउट अ पर्सन हैज यूजुअली इज कि इंडिया के इतने लॉन्च होते हैं, डू वी नीड टू रिमेम्बर ऑल ऑफ देम? Do we need to remember PSLV C40, C39, C38, C37, C41? No, we do not need to remember them. Then another doubt is, which one should I remember? How do I know that? So, उसके कुछ ground rules है। जो मोदी जी ने किसी भी अपने speech में बोला है satellite का, वो आपको पता होना चाहिए। सारे satellite नहीं बोलेंगे वो। वो आपको कैसे पता होगा? या अगर आप newspaper पढ़ रहे हैं, notes बना रहे हैं तो उससे, या जो भी वो बोलेंगे वो किसी मंथली मैगजीन में आ जाएगा, ठीक है। सो एक ये, सेकंड किसी सेटेलाइट में अगर आउट ऑफ ऑर्डिनरी कुछ हुआ है, व्हाट डू यू मीन बाय आउट ऑफ ऑर्डिनरी? वी विल सी थ्रू दिस, ठीक है। ये दोनों क्राइटेरिया जब भी सेटिस्फाई होंगे या किसी रीजन से वो बहुत ज्यादा न्यूज में है, नॉर्मल से ज्यादा, ये तीनों क्राइटेरिया में से कोई भी क्राइटेरिया कभी सेटिस्फाई हुआ तो वो आपको मैगजीन में मिल जाएगा जो हम आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। जैसे कि इसके अंदर ऐसा नहीं है कि PSLV C1 से लेके C40 तक सारे डिस्क्राइब्ड है, सिर्फ C40 दिया हुआ है, तो आपको C40 लिख ध्यान रख लेना है। दूसरी चीज, इसके अलावा इज दिस सफिशियंट? नो, इट्स नॉट सफिशियंट। व्हाट एल्स डू आई नीड टू डू विद इट? फर्स्ट यू नीड टू गो बैक एंड यू नीड टू रिवाइज द बेसिक अंडरस्टैंडिंग पार्ट विच आई हैव टॉट यू, ऑफ विच यू विल ऑल्सो गेट वीडियो, ठीक है। सेकेंड थिंग इज कि इन केस यू गेट सम अदर क्वेश्चन इन योर टेस्ट विच यू अटेम्प्ट विच इज नॉट मैंशनड हेयर, देन यू नीड टू मेक अ नोट आउट ऑफ डैट हेयर इट सेल्फ इन द मार्जिन्स, ताकि जब भी आप पढ़ें आपका फिर ये एड हो गया उसमें। दिस इज हाउ यू नीड टू अप्रोच इट, ठीक है। कोई डाउट आया? वेन एवर यू आर स्टडिंग योर एम शुड बी टू थिंग्स। फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट थिंग, बट दैट इज नॉट sufficient on its own. You also need to focus that your ultimate aim is to clear an exam. So you need to focus how to answer the question as well. Agar aap sirf question pe focus karoge, understanding nahi banaoge,
कभी क्वेश्चन सही नहीं होगा आपका, क्योंकि आपके पास याद करने के लिए 10,000 चीजें हो जाएंगी, जो कि जनरली एस्पिरेंट्स का वो रहता है कि माई मेमोरी इज नॉट स्ट्रॉन्ग, हाउ डू आई रिमेंबर सो मेनी फैक्ट्स, दोज आर सो मेनी फैक्ट्स बिकॉज यू डू नॉट नीड अंडरस्टैंड दम. इफ यू अंडरस्टैंड दम 90% ऑफ दैट विल बी ट्रांसफॉर्म्ड इनटू योर अंडरस्टैंडिंग, सिर्फ 10% फैक्ट बचेंगे वो आप रट सकते हो. माई मेमोरी इज द लीस्ट, मतलब बहुत ज़्यादा खराब मेमोरी है, वीकेस्ट मेमोरी आउट ऑफ ऑल माई फ्रेंड्स, पर फिर भी मेरा हमेशा प्रीलिम्स क्लियर होता है, वो इसी वजह से है. ठीक है, शुरू करते हैं. PSLV C40, द थिंग्स डेट यू नीड टू अंडरस्टैंड हेयर इज, मेरा वाला कहाँ है भाई, फर्स्ट इज इट वॉज 100 सेटेलाइट लॉन्च बाय इसरो, सो दिस इज द थिंग दैट दे कैन आस्क यू. सेकेंड, दे यूज दे डिप्लॉयड दीज 31 सेटेलाइट्स इन 2 ऑर्बिट्स. सो हाउ डू दे डू दैट? दे यूज मल्टीपल बर्न टेक्नोलॉजी. वॉट डू यू अंडरस्टैंड बाय मल्टीपल बर्न टेक्नोलॉजी? देर आर सम थिंग्स प्रिलिम्स, वॉट डज इट चेक? डज इट चेक योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ फैक्ट्स? नो, इट चेक्स फर्स्ट योर नॉलेज एंड सेकेंड इट चेक्स योर कॉमन सेंस. जितना मर्जी आप पढ़ लो, अगर कॉमन सेंस आपने डेवलप नहीं करी है, प्रिलिम्स क्लियर होना मुश्किल है बहुत ज़्यादा. तो आपका एम कॉमन सेंस डेवलप करना भी है साथ में. जैसे कि मल्टीपल बर्न टेक्नोलॉजी का क्या मतलब है, ये नॉलेज का बात नहीं है, ये अंडरस्टैंडिंग की बात है. सैटेलाइट कैसे काम करता है? एक बार मैं फ्यूल को जला देता हूं, आई बर्न सम फ्यूल एंड लॉन्च व्हीकल लॉन्चेस दैट सैटेलाइट इनटू एटमॉस्फेयर. व्हेन इट्स लॉन्चिंग इनटू मल्टीपल ऑर्बिट्स एंड द वर्ड मल्टीपल बर्न इज यूज्ड, दैट मींस वंस आई बर्न दैट सैटेलाइट इज सेंट इनटू वन ऑर्बिट along with launch vehicle, then that satellite is removed, then satellite 2, again I burn, then another orbit. ठीक है, multiple burn, मतलब whenever you do not know the meaning of some term, your first instinct should not be able to memorize it. Do not rely only on your memory. Your first instinct should be to understand it. अगर आपको ये समझ में आ गया multiple burn का क्या मतलब है, कभी गलत नहीं करोगे. रट्टे मारोगे तो फिर से वही issue आएगा. ठीक है, तो PSLV C40, व्हाट यू नीड टू रिमेंबर इज टू थिंग्स. फर्स्ट, इट्स द 100 सैटेलाइट लॉन्च, एंड सेकंड, इट यूजेस मल्टीपल बर्न टेक्नोलॉजी, एंड थर्ड, इट इज नॉट द फर्स्ट वन टू यूज दैट टेक्नोलॉजी. तो ये 3 फैक्ट आपसे पूछ सकता है. ये बोल देगा कि फर्स्ट टाइम मल्टीपल बर्न टेक्नोलॉजी यूज हुई है, दैट स्टेटमेंट विल बी रॉन्ग. ठीक है, एवरीथिंग एल्स इज जस्ट कॉन्टेक्स्ट. ठीक है, then PSLV C40 place 31 satellites. You should know one more thing, which is the satellite which placed which is the satellite launch vehicle which placed highest number of satellites in atmosphere. So that was PSLV C37, which placed 104 satellites, which is a world record. ये लिखा नहीं हुआ है, आप अपने अपने document पे लिख लो. अभी मैंने बोल दिया, आपने सुन लिया, हाँ बोल दिया, और फिर कभी याद नहीं आएगा आपको. एग्जाम से पहले रिवाइज करोगे तो कैसे याद आएगा? एक ने भी नहीं लिखा, मैं नोटिस कर रहा था. ये दिस इज द थिंग दैट यू नीड टू डेवलप इन योरसेल्फ. कोई भी फैक्ट कहीं से भी मिल रहा है, दीवार पे लिखा हुआ कोई फैक्ट है, आपको लग रहा है प्रीलिम्स में आ सकता है, तुरंत नोट बना लो उसका, वैसे ही प्रीलिम्स क्लियर होगा. सिर्फ PSLV C37 हाईएस्ट नंबर ऑफ सैटेलाइट्स, 104 सैटेलाइट्स, व्हिच इज अ वर्ल्ड रिकॉर्ड. एक सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने 104 सैटेलाइट्स ऑर्बिट में भेजे थे, जैसे PSLV C40 में 31 है. सर, डू वी नीड टू रिमेंबर कि कौन से लॉन्च व्हीकल ने कितने सैटेलाइट भेजे हैं? नो, ओनली यू नीड टू रिमेंबर द एक्सेप्शंस. वो C38 में कभी नहीं पूछेगा. C40 में आपको ये नहीं रटना है कि कितने सैटेलाइट भेजे, वो 30 सैटेलाइट्स कभी नहीं कहेगा. इधर देयर विल बी नॉट अ टर्म, और इफ इट इज आस्क्ड यू कैन अज्यूम इट टू बी राइट. अगर वो 31 लिख रहा है, आपको नहीं भी पता है, आप आंख बंद करके हाँ मान सकते हो उसे. वो गलत नहीं कराएगा वहां पे. गलत कहां कराएगा? या तो वो 100 सैटेलाइट लॉन्च में गलत करेगा. व्हाई? बिकॉज दिस नंबर 100 मार्क्स अ माइलस्टोन. यूपीएससी एक्सपेक्ट्स इट आउट ऑफ यू कि 100 आपको पता होना चाहिए. ठीक है, वो भी इस साल, 2 साल बाद वो भी नहीं पूछेगा. फिर GSAT-6A, PSLV C40 ने कौन सा सैटेलाइट भेजा था? कार्टोसैट 2. कार्टोसैट 2 कौन सा है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है. अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है तो कौन सी ऑर्बिट में गया होगा? ये पोलर में गया होगा, इसीलिए हमने PSLV का यूज किया है.
ठीक है, दिस इज द पार्ट वेयर आपकी अंडरस्टैंडिंग विल हेल्प यू. आपको कुछ अपना अपना सा लगेगा, नहीं तो पूरा देखते ही भागने का मन करेगा, ये क्या है यार पॉलिटी पढ़ लेता हूँ इससे अच्छा. फिर आप नहीं पढ़ोगे, फिर से आंसर नहीं होगा क्वेश्चन. ठीक है, फिर सेकेंड जी सेट सिक्स है. तो वॉट यू नीड टू डू इन साइंस इज दिस होल पैराग्राफ, एक सेकेंड, दिस होल पैराग्राफ वी ट्रांसफॉर्म दिस पैराग्राफ इन टू जस्ट फोर वर्ड्स. PSLV C40, टू डिफरेंट ऑर्बिट्स, 100 सेटेलाइट लॉन्च, ओनली दीज वर्ड्स. सो नेक्स्ट टाइम यू डू नॉट नीड टू रिवाइज ऑल ऑफ दिस, यू जस्ट नीड टू रिवाइज दीज फोर वर्ड्स. ठीक है, प्रिलिम्स से पहले, अभी आपको ये करने में अगर 2 घंटे लग रहे हैं, प्रिलिम्स से पहले आपको ये पूरा करने में एट मैक्स 15 मिनट से 20 मिनट लगने चाहिए. तो उस लेवल पे आपको जाना है. और साइंस को कैसे पढ़ना है, साइंस को ऐसे नहीं पढ़ना कि ये लिया और पूरा ए पैराग्राफ रटने लग गए. जो जो मैं बता रहा हूँ सिर्फ उतना उतना याद करना है आपको. ठीक है, 100 लॉन्च मार्क रोल आउट ऑफ 100 सप्लाई बाय. आप बताओ क्या मतलब, आपको क्या लगता है क्या मतलब है? नंबर ऑफ सैटेलाइट्स 100 है? नहीं, 100 सैटेलाइट लॉन्च पे इसरो है ये. हाँ, 99 बार हमने सैटेलाइट लॉन्च किया है. ठीक है, चाहे हमने खुद से किया हो चाहे हमने फ्रांस से कराया हो, पर 99 बार हमारे सैटेलाइट लॉन्च हुए हैं. ये 100वीं बार है कि सैटेलाइट लॉन्च हो रहा है हमारा. ठीक है, समझ में आया आपको इस बात का मतलब? ठीक है, अब मैं कभी भी आपसे पूछूं, आपको 100 सैटेलाइट लॉन्च तुरंत PSLV C40 दिमाग में आना चाहिए. ठीक है, जी सैट सिक्स है, इसमें कुछ भी काम का नहीं है. जी सेट से ही आपको समझ में आ जाएगा कि जी सेट सिक्स से जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से हुआ है. एक और चीज, जी सेट क्या है? जी सेट इज जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट. जी सेट के आगे मैं कोई भी नंबर लगा दूं, दैट इंडिकेट्स इट्स लॉन्च नंबर. बट जब भी मैंने जी सैट बोल दिया इसका मतलब वो जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट है या जियो स्टेशनरी हो सकता है. इसका मतलब वो पोलर ऑर्बिट में कभी नहीं जा रहा है. ठीक है, दूसरा IRS लगा दूं मैं किसी के सामने, इसका मतलब वो इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है. इसका मतलब वो पोलर ऑर्बिट में जा रहा है. ठीक है, जैसे ही जी सैट मिल गया आपको, जी सैट मिलते ही आप समझ जाओगे कि ये जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट है. ठीक है, फिर GSLV GSAT 6 से किससे भेजा हमने? GSLV F08 से. ये सब याद नहीं करना है, मैं आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ कि नाउ व्हाट यू हैव अंडरस्टूड बिफोर हैंड दैट विल स्टार्ट टू मेक सेंस फॉर यू. कि GSLV F08 से गया है, इट इज द 12th फ्लाइट ऑफ जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल. GSLV से गया है बेसिकली, 12th नंबर्स यू डू नॉट नीड टू रिमेंबर. 12th फ्लाइट है या 11th फ्लाइट है या 5वीं फ्लाइट है, कभी आपसे नहीं पूछेगा वो. द ओनली नंबर्स विच यू नीड टू रिमेंबर, आई एम एक्सप्लिसिटली मैंशनिंग देम टू यू. Which are those numbers? One was 36,000 kilometer. You need to remember that. Second is number of stages. That was how many stages in PSLV? 4. What were those stages? Solid, liquid. वैसे ही number of stages in GSLV was 3, solid, liquid and cryogenic. ठीक है? These are the only numbers. Then 100 satellite launch vehicle, what was it? PSLV C40. Till now, these are the only numbers which you need to remember. ठीक है? ये purpose क्या है पढ़ने का? कि आप जब पढ़ रहे हो तो आपको अपने आप ये understanding आ जाएगी आपकी. अच्छा, GSLV था, geosynchronous satellite launch vehicle होता है, indigenous cryogenic stage से flight हुई है उसकी. आगे वही सब जो हमने discuss कर लिया है कि GSAT is a series of geosynchronous satellite placed in geosynchronous orbit with an orbital period same as Earth's rotation period. Are these statements making sense to you now? बना रही है ना आप सेंस? पहले बना रही थी, मतलब साइंस बैकग्राउंड से भी हो, पर आई एम 90-95% के लिए नहीं बनाएगी सेंस. तो आई एम होपिंग कि अब ये सेंस बनाए. अगर अब नहीं बना रही, वापस जाओ, वापस से वीडियो लेक्चर देखो, नहीं समझ में आ रहा है यहाँ आओ, देर आर मेंटर्स हियर फॉर यू, दे'ल एक्सप्लेन इट अगेन. ठीक है, फिर IRNSS 1L, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यहां पे मैंने आपको कहा था 2 पार्ट्स होते हैं, एक करंट अफेयर, एक स्टैटिक.
What is static? Static is something which is in use so often that you need to study it every year. ठीक है? तो पहले current affair का part था IR analysis. Now it's a part of static. Why? What is the importance of IR analysis? आपने दूसरा attempt दे रहे हो अगर आप तो आपको IR analysis पता होना चाहिए. What is IR analysis? जब भी मैं किसी चीज का इन जनरल व्हाट इज पूछ रहा हूँ इट्स वेरी गुड इफ यू आर एबल टू गिव इट्स एक्सपेंशन टू मी बट आई एम नॉट डिमांडिंग इट आउट ऑफ यू मैं आपसे अंडरस्टैंडिंग डिमांड कर रहा हूँ कि वो करता क्या है जीपीएस क्या कहे नहीं नहीं एक्सपेंशन नहीं पूछ रहा यार मैं जीपीएस क्या करता है क्यों यूज होता है जीपीएस जब लोकेशन के लिए प्रीलिम्स क्लियर कैसे होगा जब हम सबसे बेसिक से अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे जितना आप डीप में जाओगे उतना ज्यादा चांस बढ़ेगा आपका प्रीलिम्स क्लियर होने का आईआर एनएसएस क्यों इतना इंपॉर्टेंट है इट्स अ काउंटर पार्ट ऑफ जीपीएस व्हाट इज जीपीएस इट्स अ लोकेशन सिस्टम व्हाट इज अ लोकेशन सिस्टम हाउ डज इट फंक्शन हमारा फोन है हमारा फोन सेटेलाइट को कुछ इंफॉर्मेशन बीम करता है उस इंफॉर्मेशन को बीम करके सेटेलाइट को पूरी अर्थ दिख रही है उसे समझ में आ जाता है कि हमारा फोन किस लोकेशन पे अर्थ पे और सेटेलाइट वही इंफॉर्मेशन फोन को वापस बीम करता है तो दैट इज हाउ जीपीएस फंक्शंस नाउ व्हाई डिड वी डेवलप आईआरएनएसएस ऑन आवर ओन दिस वाज बिकॉज जीपीएस इज यूएसए सिस्टम्स तो यूएस का सेटेलाइट कर रहा है ये मेरा फोन क्या कर रहा है यूएस के सेटेलाइट को इंफॉर्मेशन भेज रहा है और यूएस का सेटेलाइट वापस मेरे फोन को इंफॉर्मेशन भेज रहा है दैट सेटेलाइट इज बीइंग कंट्रोल्ड बाय हुम इट्स बीइंग कंट्रोल्ड बाय यूएस कल को इंडिया और यूएस की वॉर हो गई व्हाट विल यूएस डू यूएस विल सिंपली टर्न इट ऑफ और block it from India. Then what will our people do? Our people would not be able to book an Ola or an Uber. ठीक है? मतलब कुछ भी नहीं कर पाएंगे. Which is what happened in Kargil war as well. In Kargil war, our soldiers wanted to use GPS systems to figure out their location and US blocked the usage of this GPS. So that is why we decided to develop our own regional navigation satellite system. ठीक है? ये background आपको understanding के लिए पता होना चाहिए. और ये एक आध एमसीक्यू में पूछ भी सकते हैं आपसे एक आध स्टेटमेंट में नाउ आईएनएनएसएस में हाउ मेनी सैटेलाइट्स आर देयर ये सब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं होनी चाहिए ये आपके लिए कॉमन सेंस होना चाहिए 7 सैटेलाइट्स आर देयर द नंबर्स व्हिच आई एम मेंशनिंग दे आर इंपॉर्टेंट नाउ 7 सैटेलाइट्स यू शुड नो व्हाट आर दोस 7 सैटेलाइट्स फंक्शन ऑफ आईएनएनएसएस क्या है रीजनल नेविगेशन सिस्टम अगर मैं उसको और सिंप्लीफाई करके बोलूं इट्स टू ऑब्जर्व एंड अंडरस्टैंड इंडियाज रीजन कंटिन्यूसली सिर्फ इंडिया के ऊपर है तो विच सैटेलाइट शुड बी यूज फॉर इट शुड बी यूज अ पोलर सैटेलाइट और शुड बी यूज अ जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट व्हाई शुड बी यूज पोलर सैटेलाइट लेकिन पोलर सैटेलाइट का काम क्या होता है बताओ तो योर क्वेश्चन नाउ इज नॉट दैट योर क्वेश्चन ओनली इज पोलर सैटेलाइट का काम क्या होता है व्हाट इज द फंक्शन ऑफ पोलर सैटेलाइट इट इज टू ऑब्जर्व होल ऑफ अर्थ यूजिंग अ सिंगल सैटेलाइट बट हियर आईआरएनएसएस इट्स फंक्शन इज टू नॉट गिव लोकेशन सर्विसेज टू होल ऑफ अर्थ इट इज टू गिव लोकेशन सर्विसेज ओनली टू इंडिया सो व्हाई शुड आई वेस्ट माई टाइम ऑन ऑब्जर्विंग अदर पार्ट्स ऑफ द अर्थ आई शुड नॉट राइट That is why we are not using a single polar satellite here. Polar satellite इसमें नहीं है तो फिर क्या है इसमें 4+3 satellites है 4 आर geosynchronous, 3 आर geostationary. ठीक है This number you need to remember 4+3. Now 4+3, which is 4 and which is 3 is a very common इशू कि ये याद कैसे रखें सो हाउ आई रिमेंबर इज जियो स्टेशनरी इज ओनली वन ऑर्बिट ठीक है देर इज ओनली वन ऑर्बिट इन द एंटायर अक्रॉस द एंटायर स्पेक्ट्रम विच इज जियो स्टेशनरी ऑर्बिट तो उसमें अपना हर नेशन हर अपना सैटेलाइट रखना चाहेगा राइट एक ही ऑर्बिट है वो 36,000 किलोमीटर ऊपर और 0 डिग्री इंक्लिनेशन पे इंडिया के लिए भी वो सेम ऑर्बिट है फ्रांस के लिए भी सेम ऑर्बिट है
यूएस के लिए भी सेम ऑर्बिट है, तो उस ऑर्बिट पे अपने सैटेलाइट, एक लिमिट से ज्यादा सैटेलाइट हो नहीं सकते किसी भी ऑर्बिट पे, नहीं तो वो एक दूसरे के अंदर क्रैश कर जाएंगे। तो उस ऑर्बिट पे सैटेलाइट रखने का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत ज्यादा है, समझ रहे हो आप? आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस? हाँ नहीं, जब भी हो यार हाँ बोल दिया करो, मैं तीन बार पूछूं फिर तुम एक बार गर्दन हिलाओ, क्या समझ आएगा? मैं तुम्हारे सामने आऊं और बोले बिना ऐसे खड़ा हो जाऊं देखते हुए, तुम्हें लगेगा कि क्या पढ़ाई हो रही है? यू हैव टू डिस्प्ले सम एनर्जी, राइट? अब भी हाँ नहीं, कुछ नहीं है, पूछे तो हाँ बोल दो यार कम से कम। तो जियो स्टेशनरी सेटेलाइट इसमें कम वाला है, 4+3 में कम वाला जियो स्टेशनरी है। वाई? बिकॉज जियो स्टेशनरी इज अ वेरी पर्टिकुलर काइंड ऑफ सेटेलाइट, ठीक है, वो ज्यादा नहीं हो सकते। दिस इज हाउ आई ट्राई टू रिमेम्बर इट। सिर्फ मेमोरी पे रिलाई नहीं करना है, यू हैव टू सी डिवाइसेस ऑन हाउ टू रिमेम्बर इट एज वेल, ठीक है। फिर चार जियो सिंक्रोनस है, तीन जियो स्टेशनरी है, ऑर्बिट एटीट्यूड 36,000 किलोमीटर है, विच आई होप यू अंडरस्टैंड वाई नाउ। कॉस्ट यू डोंट नीड टू रिमेम्बर, दिस फैक्ट यू नीड टू रिमेम्बर। पेज टर्न कर लो यार अपना, नेक्स्ट पे ग्राफिक है, नेक्स्ट पेज पर ग्राफिक है, टर्न करके तो देखो, कुछ नहीं होगा, वापस भी टर्न कर सकते हो। हाँ, तो दिस फैक्ट यू नीड टू रिमेम्बर, इट कवर्स हाउ मच ऑफ एरिया, इट कवर्स इंडिया एंड अप टू 1500 किलोमीटर्स बियॉन्ड इट्स बॉर्डर्स। देन ऑब्वियसली जीपीएस रिसीवर्स विल नॉट वर्क, दे विल नीड अनदर सेट ऑफ रिसीवर्स। जैसे कि अगर आपने एड देखी हो ओप्पो की या वीवो की, उसमें क्या लिखा होता है, फीचर्स अगर उसके देखे हो कोई, अगर टेक एंथुसियास्ट हो, उसमें लिखा होता है नेविगेशन सिस्टम्स, जीपीएस। आज जाके, अभी तक नहीं देखा है तो अमेज़न इंडिया पे जाके देख लेना, उसमें लिखा होता है जीपीएस कॉमा बिडू। इसका क्या मतलब होता है? चाइना का जैसे जीपीएस वाला सिमिलर सेटेलाइट है, वो उससे भी नेविगेशन कर सकता है। आगे जाके जो सेटेलाइट्स आएंगे उसमें जीपीएस बिडू और आईआरएनएसएस ऐसा लिखा होगा। आगे जाके जो फोन्स आएंगे, जब हमारा पूरा सिस्टम रेडी हो जाएगा और उसे भी हम सिग्नल देने लगेंगे फोन्स को, ठीक है। कितना डिस्टेंस कवर करता है? 1500 किलोमीटर कवर करता है, ओपन टू ऑल यूजर्स है, एक्यूरेसी मोर देन 20 मीटर्स है। दीज आर द फैक्ट्स दैट यू नीड टू रिमेम्बर, ये याद करने हैं आपको, ठीक है। 4 सैटेलाइट्स इन जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, 3 सैटेलाइट्स इन जियो स्टेशनरी ऑर्बिट। इसमें एक और चीज है जो नहीं लिखी हुई है, जो आपको पता होनी चाहिए। देर आर टू काइंड ऑफ सिग्नल्स इन दिस सैटेलाइट, वन इज सिविलियन पोजिशनिंग सिस्टम एंड वन इज रिस्ट्रिक्टेड पोजिशनिंग सिस्टम। उसका कुछ नाम होगा यार, कहीं लिखा होगा शायद। तो रिस्ट्रिक्टेड पोजिशनिंग सिस्टम जो है वो स्पेशली आर्मी के लिए है, उसके लिए आपको पासवर्ड चाहिए होगा उसको एक्सेस करने के लिए। मान लो कारगिल पे गए आप, तो ऐसा नहीं है कि आईआरएनएसएस से आपने पूरी कौन कहाँ बैठे है और कौन सी बिल्डिंग है वहां पे सब देख ली, दैट विल बी रिस्ट्रिक्टेड, ठीक है। फिर जीएसएलवी मार्क 3 जीसेट 29, ये अब आपको समझ में आ जाना चाहिए। जीएसएलवी मार्क 3 क्या है? इंडियाज हैवीएस्ट लॉन्च व्हीकल डिजाइन टू प्लेस सैटेलाइट ऑफ अप टू 4,000 kg इंटू जीटीओ, ठीक है। जो मैंने आपको जीएसएलवी बताया था, तीन स्टेज बताई थी, डेट वॉज जीएसएलवी मार्क 3। जीएसएलवी मार्क 3 से पहले जो जीएसएलवी था वो सिर्फ 2500 kg भेज सकता था इंटू जीटीओ, ठीक है। 2500 kg भेज सकता था, मार्क 3 जो है वो 4000 kg तक भेज सकता है, और सैटेलाइट वेइंग अबाउट 10,000 टू लोअर अर्थ ऑर्बिट। आपको समझ में आ रहा है ना ये जो लिखा हुआ है? ये लाइन आपको समझ में आनी चाहिए, अगर अब भी नहीं आ रही है तो इशू है फिर। इट इज अ 3-stage हैवी लिफ्ट रॉकेट विद 2 सॉलिड फ्यूल स्ट्रैप ऑन इंजन्स। ये आप भूल सकते हो, स्ट्रैप ऑन इंजन कितने हैं? अ लिक्विड प्रोपेलेंट कोर एज सेकंड स्टेज एंड अ क्रायोजेनिक इंजन फॉर 3rd stage। अब समझ में आ रहा है, सॉलिड लिक्विड क्रायोजेनिक, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको बताया कि अभी अभी इंडिया ने क्रायोजेनिक इंजन डेवलप किया है। India developed its cryogenic engine only recently. So, you should remember that India is the 6th nation to do so. US, Russia, France, Japan and China are the nations before it. ठीक है? How to remember it? ऐसा नहीं है कि सुबह से लेकर रात तक रट रहे हैं, US, Russia, France, Japan, China. ऐसा नहीं है।
आप खुद की कॉमन सेंस लगाओ. विच वर द कंट्रीज हुआर पायोनियर्स इन स्पेस प्रोग्राम पूरे वर्ल्ड में? यूएस एंड रशिया. हाउ डिड स्पेस प्रोग्राम स्टार्ट इन द फर्स्ट प्लेस? रशिया स्टार्टेड डेवलपिंग इट्स स्पेस प्रोग्राम इन कोल्ड वॉर, जिसकी वजह से यूएस ऑल्सो स्टार्टेड डेवलपिंग इट. वाई? बिकॉज इट रिप्रेजेंट्स आवर प्रेस्टीज, की रशिया ने हमसे पहले कैसे भेज दिया. हाउ इज रशिया मोर सक्सेसफुल देन अस? सो यूएस एंड रशिया आर द पायोनियर्स. सो अगर 6 नेशंस है, 2 तो यूएस रशिया होंगे ही, उसके बाद चाइना एक होना ही चाहिए. चाइना के साथ जापान आएगा ही. जैसे रशिया आ रहा है, रशिया के साथ हमेशा यूएस रहेगा कॉम्पिटिशन में, चाइना के साथ हमेशा जापान रहेगा कॉम्पिटिशन में. ओनली थिंग यू नीड टू रिमेंबर हियर इज फ्रांस. ठीक है, तो जब भी व्हाट आई मेंट, आई विल ट्राई टू इलस्ट्रेट यू हाउ टू रिमेंबर थिंग्स एंड हाउ टू डेवलप एन अंडरस्टैंडिंग. दिस इज द थिंग विच आई एम होपिंग दैट यू विल बी एबल टू डेवलप थ्रू आवर सेशंस. That you do not need to remember all 6 names. Even in RCEP membership, अगर मैं इकोनॉमी के पार्ट में चला जाऊँ, 10 मेंबर होते हैं. You do not need to remember all 10 of them. You only need to remember the outliers and you need to develop a general understanding. ये general understanding से आपको क्या फायदा होगा? आपके दिमाग पर लोड कम हो रहा है, एक तो. दूसरा कि अगली बार कोई स्पेस का ऐसा क्वेश्चन आया जहाँ पे आपको कोई नेशन पूछा है, आपकी ये अंडरस्टैंडिंग अगले क्वेश्चन में भी यूज हो जाएगी, बिना विदाउट नोइंग दैट फैक्ट इन द फर्स्ट प्लेस. Now this understanding you can use in other things as well, that US and Russia will always be present in every space program. Agar uske alawa aisa koi exception hai where US and Russia are not present, then you can remember that as an exception. To aapka yaad karne ki cheeze kaam ho gayi hai. Samajh mein aa raha hai jo main keh raha hu, ya upar se ja rahi hai cheeze, kya bol rahe pata nahi. Aisa ho to bhi bol dena. Hamara aim ye document ko cover karna abhi ke liye nahi hai. Hamara aim ye hai आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, आपकी थिंकिंग कैपेबिलिटी डेवलप हो. क्यों? इस डॉक्यूमेंट से क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता. आपको प्रीलिम्स का अगर ऐसा होता कि पेपर कोई प्रिडिक्ट कर पाता तो फिर चुपचाप वहाँ जाते, खरीद लेते पेपर, ले आते, कर लेते, हो जाता. वैसा नहीं होता है, तो आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है. फिर PSLV LC लिखा है इसमें, करेक्ट कर लो उसे, LV है ये, फिफ्थ पॉइंट. PSLV C43 हाइसिस. वॉट इज इट? HISIS means hyperspectral imaging satellite. How do we see things? हम चीज़ों को देखते कैसे हैं? Physics में आपने पढ़ा होगा. Science background से हो, ये बहुत basic question है. How I am seeing that his shirt is brown? या आपकी shirt blue है, ये मुझे कैसे दिख रहा है? Reflection of the light. कि light आपकी किसी source से, इस tube light से आपके ऊपर जा रही है और आपसे रिफ्लेक्ट होके मेरे पास आ रही है, मेरी आंखों पे आ रही है. इसलिए अगर मैं यहाँ पे एक स्क्रीन लगा दूँ, एक पर्दा लगा दूँ, तो वो लाइट क्या करेगी? वो पर्दे को स्ट्राइक करेगी और वो मेरी आंखों पे आ जाएगी. आई विल बी एबल टू सी दैट कर्टेन, बट आई विल नॉट बी एबल टू सी हु इज बिहाइंड दैट कर्टेन. ऑलराइट? एंड व्हाई डू आई सी दैट योर शर्ट इज ब्लू इन कलर? बिकॉज योर शर्ट इज अब्सॉर्बिंग एवरी अदर कलर अदर देन ब्लू. ब्लू कलर रिफ्लेक्ट हो रहा है, बाकी सब कलर अब्सॉर्ब हो रहे हैं. ठीक है, वैसे ही हाउ डज हाइपर स्पेक्ट्रल, whenever we do not know what does a thing means, we'll go by its name. नाम बहुत सोच समझ के होते हैं, ऐसा नहीं कि इसका नाम हमने खरगोश रख दिया सैटेलाइट का नाम. कोई सोच समझ के हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट रखा है. What does it do? It images things in hyper spectrum. इसका क्या मतलब है? We are able to see things only in the colored spectrum of light, in the visible spectrum of light. Hyper spectrum मतलब normal spectrum से ज़्यादा. So what that satellite is able to do? It's able to see the objects even in infrared or ultraviolet or even beyond that. समझ में आया आपको? तो जब भी मैं हाइसिस बोलूँ, आज के बाद आपके दिमाग में अपने आप हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग आ जाना चाहिए. हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग से आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि वो नॉर्मल से ज़्यादा देख पा रहा है किसी तरीके से. किस तरीके से? आपको रॉकेट साइंटिस्ट नहीं बनना है. ठीक है, बस इतना अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है, आपके लिए काफ़ी है. किसका? ये अच्छा क्वेश्चन है, ये आप लोगों में से किसी को पूछना चाहिए था. हम लोग डायरेक्टली जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में नहीं भेजते हैं सैटेलाइट. क्यों? क्योंकि वो बहुत ऊपर है. हम क्या करते हैं कि लॉन्च व्हीकल से हम जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट तक भेजते हैं, जो कि आप एक इंटरमीडियरी ऑर्बिट समझ सकते हो. और उस ऑर्बिट से सैटेलाइट अपने थ्रस्टर्स यूज करके जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट में जाता है. ठीक है,
तो आपके पर्पस के लिए आप सिमिलर मान सकते हो, ठीक है। लेकिन आप ये याद कर लो कि जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट तक डायरेक्टली सैटेलाइट नहीं जाता है, जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट तक जाता है बस, ठीक है। एग्जैक्टली सेम नहीं है पर सिमिलर मान सकते हो, और 36,000 किलोमीटर है, ठीक है। फर्क क्या होता है ये भी मैं आपको हल्का सा बता देता हूं। ये अगर अर्थ है तो जीटीओ ऐसा होता है दिखने में, ये होता है जीटीओ और ये होता है जीयू, यानी कि जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट ऐसा दिखता है और जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट ऐसा दिखता है। तो पहले सैटेलाइट ऐसे से घूमता है, फिर अपने थ्रस्टर्स यूज करके ऐसे से घूमने लग जाता है और ये स्टेबल होता है, ठीक है। ये आपसे कभी नहीं पूछेगा, वो कभी नहीं पूछेगा, बस आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। ये वाली हाइट जो है ये 36,000 किलोमीटर होती है, जो आपको पता होनी चाहिए। एलिप्टिकल है तो बढ़ भी जा रही है, कम भी हो रही है, पर वो स्पेस के स्केल पे बहुत कम होता है। अप्रोक्सीमेटली 36,000 किलोमीटर हाइट है, जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आपको हर पॉइंट पे इसकी हाइट नहीं पता होनी चाहिए, कभी नहीं पूछेगा वो। हम इसरो में काम करने के लिए या इसरो में एग्जाम देने के लिए नहीं एस्पायर कर रहे हैं। अगर ये इसरो एग्जाम की तैयारी होती हम कुछ और पढ़ रहे होते, कुछ और डिटेल में पढ़ रहे होते, ठीक है। वंस यू अंडरस्टैंड समथिंग द टेंडेंसी टू ओवर रीड अबाउट इट इज वेरी हाई। हमें उससे भी प्रोटेक्ट करना है अपने आप को। हाइपरस्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट हाइसिस हाइपर स्पेक्ट्रम में देख रहा है, किसको देख रहा है, अर्थ को देख रहा है, या हाँ इट इज टू स्टडी अर्थ सरफेस बोथ इन विजिबल नियर इंफ्रारेड एंड शॉर्टवेव इंफ्रारेड रीजन्स, ठीक है। समझ में आया इतना? हाइसिस में आपको क्या पता होना चाहिए, बस इतना पता होना चाहिए कि किसने भेजा है ये, इसरो ने भेजा है, नासा ने नहीं भेजा है। दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि किसको ऑब्जर्व कर रहा है, इट इज ऑब्जर्विंग अर्थ एंड नॉट द एटमोसफेयर। तीसरी चीज आपको ये पता होनी चाहिए कि इट्स ऑब्जर्विंग अर्थ इन हाइपर स्पेक्ट्रम। सो वॉट आई डिड वॉज आई हैव रिड्यूस दिस पैराग्राफ इन टू थ्री वर्ड्स। बस आपको थ्री वर्ड्स याद होने चाहिए अगली इटरेशन में अपनी। डज दिस मीन यू डो नॉट नीड टू रीड दिस? नो, इट डज नॉट मीन दैट। आइडियली when you are enrolled in this course you will be given this document before the class. You have to read these documents before coming here, then you will be able to understand what I am saying much better way, and then you need to read this whole document again after going from here. And then when you are revising, you don't need to revise the whole document, you only need to revise the most important words which I am telling you in the class, theek hai, jo ki aapne highlight kar rakhe honge aise। आपको पढ़ना कैसे है वो एक अलग पूरा उसका बताने का होता है, जिसमें आधा पौना घंटा लग जाएगा, पर मेजर उसका जो समरी है वो ये है कि जब भी आप पढ़ रहे हो, योर एम शुड बी टू फोल्ड। योर एम शुड बी गैदर नॉलेज आउट ऑफ इट, योर अनदर एम शुड बी टू रिड्यूस द अमाउंट दैट यू विल हैव टू रीड इन द नेक्स्ट इटरेशन। अगर आज आपको लक्ष्मीकांत पढ़ने में 15 दिन लग रहे हैं, अगली इटरेशन में भी 15 दिन लगे हैं, इट रिप्रेजेंट्स दैट यू हैव फेल्ड समवेयर। तो आज जब भी आप पढ़ रहे हो आप हाईलाइट करो, और अगली बार आप सिर्फ हाईलाइटेड पोर्शन पढ़ो, फिर नेक्स्ट इटरेशन में आपने हाईलाइटेड पोर्शन में से भी रेड पेन से कुछ कुछ लिख लेना है, फिर आप सिर्फ रेड पेन वाला लिखो पढ़ोगे, हाईलाइटेड भी नहीं पढ़ोगे, या स्टार मार्क कर लेना है, फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, क्वेश्चन में जो गलतियां हुई यहां पे मार्क करोगे कि इस पॉइंट पे मेरी गलती होती है। प्रीलिम्स के टाइम्स पे इफ यू हैव स्टडीड वेरी हार्ड देन यू नीड टू रिवाइज एवरीथिंग इन द लास्ट 5 days ऑफ योर प्रीलिम्स। So, across your 2 months, your aim should not be just to read. Your aim should be to prepare yourself to revise in the last 5 days. ठीक है? इसमें से कोई भी चीज में कुछ डाउट हो, लगे कि बकवास क्यों चल रही है, आगे बढ़ जाओ, तो बता देना। इन सब चीजों का पार्ट ये है कि हमें ये खत्म नहीं करना है, प्रीलिम्स को क्लियर करना है। फिर जीसेट 11 में आपको क्या पता होना चाहिए? फर्स्ट, इट्स द हेवीएस्ट सेटेलाइट विच हैज बीन बिल्ट बाय इसरो। ठीक है? लास्ट जो GSLV मार्क 3 में देखा था वो क्या था? इट्स द हेवीएस्ट सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, विच आई होप यू विल नॉट नीड टू रिमेंबर बिकॉज यू हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ इट। GSAT-11 हेवीएस्ट सैटेलाइट, दिस यू नीड टू रिमेंबर। ठीक है? नाउ इट्स वेट इज 5800 kg, दिस यू डू नॉट नीड टू रिमेंबर, बट व्हाई आई हैव टोल्ड यू दिस, 4000 से ऊपर है, तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि हमारा जो GSLV है वो इसे नहीं भेज सकता। दैट इज व्हाई they have wrote that it has been launched by Ariane 5 rocket।
अब आपको ये याद नहीं होना चाहिए. तो नाउ हाउ द अंडरस्टैंडिंग गेम बिगिंस इज यूपीएससी विल आस्क यू जीसेट 11 हैज बीन लॉन्च्ड बाय जीएसएलवी मार्क 3. इफ यू हैव डेवलप्ड सफिशिएंट अंडरस्टैंडिंग तो आपको ये पता लग जाना चाहिए कि नहीं, जीसेट 11 वो था जो हैवीएस्ट था, मार्क 3 की उतनी औकात ही नहीं है कि उसे लॉन्च कर सके, तो इसका मतलब ये गलत है. दे विल नॉट गिव एरियन 5 की जगह वो यूएस के किसी लॉन्च व्हीकल का नाम नहीं देंगे. आपको ये याद नहीं होना चाहिए कि एरियन 5 की जगह कोई और है या नहीं है, बस आपको ये याद होना चाहिए कि फॉरेन का है. क्यों? क्योंकि उसका वेट हमारे से ज़्यादा था. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? आपको समझ में आ रहा है? यही पूरा पॉइंट है. अगर आप अंडरस्टैंड नहीं करोगे उसे तो आप याद करने पे चले जाओगे और फिर एरियन 5 आपको कभी याद नहीं रहेगा. आपका जो टाइम हिस्ट्री में स्पेंड होना चाहिए था वो आप यहाँ पे लगा रहे होगे. दिस इज हाउ प्रीलिम्स ना क्लियर करने वाली चीज शुरू होती है. फिर इसका काम क्या है? इसका काम ऊपर से इंटरनेट भेजना है, बस इतना पता होना चाहिए आपको. इट्स वर्क इज टू ब्रॉडकास्ट इंटरनेट फ्रॉम स्पेस. तो जीसेट 11 हेवीएस्ट सैटेलाइट ब्रॉडकास्ट इंटरनेट फ्रॉम स्पेस और नॉट फ्रॉम इंडियन लॉन्च व्हीकल. ये चार चीजें आपको पता होनी चाहिए. फिर जीसेट 7A, व्हाट यू शुड रिमेंबर अबाउट इट इज इट्स अ मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट. बस उसके अलावा कुछ नहीं है. जीसेट है तो जियो स्टेशनरी हो गई, और इफ इट्स नॉट रिटर्न देन जीएसएलवी से हो रहा होगा लॉन्च. नाउ द थिंग कम्स कि हाउ शुड आई रिमेंबर दैट जीसेट 11 इज द हेवीएस्ट सैटेलाइट और जीसेट 7A is the military communication satellite. The way that I used to remember it is not by rote learning, it's by associating numbers with people. For example, mujhe pata hai, I am interested in cricket, I know ki 7 number jersey, who, kaun pehenta hai? Chalo, theek hai, cricket bhi pasand nahi hai kisi ko. Par football pasand hota hoga kisi ko, haan? Haan, Dhoni pehenta hai. G-set, 7, Dhoni pehenta hai. Dhoni is very, very interested in military. He is also मिलिट्री कमांडर. तो उस चीज़ से मुझे हमेशा याद रहेगा कि जीसेट 7 है मिलिट्री के, मिलिट्री से एसोसिएटेड है. एंड दैट इज़ द ओनली थिंग दैट आई नीड टू डू. अगर मैंने ये एसोसिएशन बना लिया तो मुझे अब कभी भी याद करने की ज़रूरत नहीं है. जैसे ही 7 आया मेरे दिमाग में धोनी आ जाएगा. ये मेरी माइंड की कैरेक्टरिस्टिक है. वैसे ही 11 क्रिकेट में प्लेयर्स कितने होते हैं? 11 होते हैं. सबको इकट्ठे रख दूँ मैं तो उनका वजन बहुत ज़्यादा हो जाएगा. तो 11 इज़ द हैवीएस्ट सैटेलाइट. ठीक है, क्रिकेट इज इंटरेस्टिंग टू मी. अगर आपको कोई और स्पोर्ट इंटरेस्टेड है या कोई और चीज़ इंटरेस्ट करती है उससे आप इन नंबर्स को एसोसिएट करो किसी तरीके से. आपका कोई दोस्त है जो बहुत हैवी है उससे 11 नंबर को एसोसिएट कर लो. वैसे आपको याद करना है. रोट मेमोरी से याद करोगे तो नहीं होगा याद. ठीक है, एंड में याद करने में बहुत मेहनत लग जाएगी. फिर जैसे मुझे प्रीलिम से पहले वो याद करना था, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज. तो इजिप्शियन वल्चर होता है एक, या ब्लैक नेक क्रेन होता है एक. तो मैंने अपने क्लासमेट्स में बांट दिया था कि तो ब्लैक नेक क्रेन जैसा दिखता है, ये एंडेंजर्ड स्पीशीज है. तो जब भी ब्लैक नेक क्रेन क्वेश्चन में आता था तो मुझे वो याद रह जाता था, उसका ना एकदम से शक्ल याद आ जाती थी. दैट इज हाउ यू हैव टू बी स्मार्ट इन योर प्रिपरेशन. ठीक है, रोट लर्निंग से बहुत बचना है. ट्राई टू एलिमिनेट रोट लर्निंग एज मच एज यू कैन, एंड दैट वे योर अंडरस्टैंडिंग विल ऑल्सो इम्प्रूव. ठीक है, डाउट आ रहा है अभी तक कोई भी? थ्रू आवर क्लासेस वील ऑल्सो ट्राई टू मेक इट मोर इंटरेस्टिंग एज वेल एज लेस बेस्ड ऑन रोट लर्निंग. जितनी ज़्यादा रोट लर्निंग करोगे उतना एंड में प्रेशर के अंडर आपके गलत होने के क्वेश्चन चांसेस बढ़ जाते हैं. ठीक है, अगला जो कंसेप्ट है वो है साउंडिंग रॉकेट. What is sounding rocket? Sounding rocket is a special kind of rocket which we send into upper layers of our atmosphere to do some experiments there, and after doing those experiments that rockets gets destroyed while coming back into our atmosphere. ठीक है, this is the basic understanding that you need to have of a sounding rocket. चाहे वो sounding rocket India का हो, चाहे वो NASA का हो, चाहे वो China का हो, हमेशा वो यही काम करेगा. What is India's sounding rocket name? India's sounding rocket name is Rohini. तो रोहिणी के नाम से कभी भी सैटेलाइट आ जाए, जीसेट के नाम से कभी भी सैटेलाइट आ जाए, आपको तुरंत या दिमाग में आ जाना चाहिए दिस इज अ जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट. वैसे ही आईआरएस नाम से सैटेलाइट आ जाए दिस इज अ पोलर सैटेलाइट. वैसे ही आरएच नाम से या रोहिणी नाम से आ जाए दिस इज अ साउंडिंग रॉकेट.
ठीक है, जैसे ही आरएच से आ गया मैं मान लूंगा कि वो इसरो का ही होगा, मैं मान लूंगा कि वो साउंडिंग रॉकेट ही होगा. Why am I stressing so much on these ground rules is, if you remember these 3-4 ground rules, 90% of your remembering part will be over. फिर आपको इंडिविजुअल आरएच 30 आरएच 40 नहीं रटना पड़ेगा. तो लेट अस गो थ्रू दिस नाउ. आरएच मींस टू साउंड, व्हिच मींस टू मेक मेजरमेंट्स. पेलोड ऑफ 60 केजी, अल्टीट्यूड कैपेसिटी ऑफ 160 किलोमीटर. नंबर नहीं पता होने चाहिए, बस एक रफ आइडिया, बहुत हल्का और एटमॉस्फेयर के ऊपर. यूज्ड फॉर प्रोबिंग अपर एटमॉस्फेरिक रीजंस एंड फॉर स्पेस रिसर्च. ठीक है, अपर एटमॉस्फेरिक रिसर्च के लिए हम यूज करते हैं इसे. इट्स ऑब्जेक्टिव इज टू मेजर आयोनोस्फेयर. आयोनोस्फेयर क्या है? एक लेयर है अबव अर्थ. ठीक है, एटमॉस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, ऐसे ऐसे ऊपर ऊपर जाते हैं तो कहीं पे आयोनोस्फेयर आता है. कहां पे आता है? वो आपकी ज्योग्राफी की अंडरस्टैंडिंग में आएगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है. इट सर्व्स एज अ प्लेटफॉर्म टू टेस्ट और प्रूफ प्रोटोटाइप्स ऑफ न्यू कंपोनेंट्स और सबसिस्टम्स इंटेंडेड फॉर यूज इन लॉन्च व्हीकल्स एंड सैटेलाइट्स. लॉन्च व्हीकल है, उसे स्पेस में जाना है, इट हैज टू गो टू स्पेस, सो इट विल गो थ्रू आयोनोस्फेयर एज वेल. सो व्हाट इज दिस साउंडिंग रॉकेट डूइंग? इट्स टेकिंग द मेजरमेंट्स ऑफ हाउ द कंपोनेंट्स विल इंटरैक्ट इन दैट पर्टिकुलर लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर. ठीक है, समझ में आया? कहीं भी कोई भी डाउट हो तुरंत रोक के पूछ लो. अगर आप नहीं पूछोगे तो कहीं ना कहीं आप ही का ही नुकसान होगा. ग्रीन प्रोपेलेंट, इसको बस आप पढ़ लेना, इसमें से कुछ भी याद करने वाला नहीं है. आयरोसीन क्या होता है ये आप पढ़ लेना बस एक बार. इसरोसीन क्या होता है? इसरोसीन इज एन अल्टरनेटिव ऑफ केरोसिन विच हैज बीन डेवलप्ड बाय इसरो. इट इज एन अल्टरनेटिव टू कन्वेंशनल रॉकेट फ्यूल. ठीक है, वॉट इज कन्वेंशनल रॉकेट फ्यूल? कन्वेंशनल रॉकेट फ्यूल इज हाइड्राजीन. बस इतनी चीज पता होनी चाहिए. तो इसरोसीन इसरो का सीन, केरोसिन का इसरो वाला काउंटर पार्ट. ठीक है, फिर गगनयान मिशन. दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज इंडियाज फर्स्ट स्पेस मिशन, फर्स्ट मैंड स्पेस मिशन. हाउ मेनी पीपल विल बी सेंड? 3 पीपल विल बी सेंड. कौन सी ऑर्बिट में सेंड होंगे? अब तो आपने पढ़ लिया, पर आपको लॉजिक से भी ये समझ में आना चाहिए था कि हम इतनी ऊपर 36,000 किलोमीटर ऊपर क्यों भेजेंगे अपने लोगों को. हमें स्पेस में ही भेजना है तो हम नीचे भेज के खत्म करेंगे, और ऊपर से इतने हैवी लोगों को हम इतने ऊपर तक भेज भी नहीं पाएंगे. तो इसलिए इट इज सेंडिंग पीपल इन टू लोअर अर्थ ऑर्बिट. पर लोअर अर्थ ऑर्बिट में भेज रहे हैं, पर कौन सा व्हीकल यूज करेंगे हम? जियोसिंक्रोनस. क्यों जियोसिंक्रोनस क्यों यूज करेंगे? बिकॉज इट्स वेट इज वेरी हाई. ठीक है, वो फुटबॉल और टेनिस बॉल वाली एनालॉजी. समझ में आ रहा है ना आपको ये सब? अब आपको कभी भी आई होप गगनयान का व्हीकल याद करना ना पड़े. अगर करना पड़ रहा है तो दैट मीन्स इट्स अ फेलियर ऑफ इधर यू टू अंडरस्टैंड इट और माइंड टू टीच इट. ठीक है, थ्री ह्यूमंस, दिस पार्ट यू विल नीड टू रिमेंबर. देन इसरो एंड इंडियन एयरफोर्स, दिस पार्ट यू नीड टू रिमेंबर स्लैश अंडरस्टैंड. दिस इंडिया विल बी फोर्थ नेशन इन द वर्ल्ड. तो वहां पे आपकी अंडरस्टैंडिंग काम कर गई कि फोर्थ नेशन है. आंख बंद करके आप बोल दोगे कि दो पहले वाले तो कौन से होते होंगे? यूएस और रशिया, और तीसरा कौन सा है? चाइना. तो अगर आपने वहां अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर ली, यू कैन यूज दैट अंडरस्टैंडिंग हियर एज वेल. ठीक है, फिर इसरो ने क्या क्या किया है टू बी एबल टू लॉन्च दिस व्हीकल? की स्पेस कैप्सूल रिकवरी एक्सपेरिमेंट, फिर क्रियो मॉड्यूल एटमॉस्फेरिक रीएंट्री एक्सपेरिमेंट. तो ये आपको पता होना चाहिए, और ये आपको ना भी पता हो, अगेन द टर्म्स विच वी डू नॉट नो वी ट्राई टू अंडरस्टैंड देम बाय देयर नेम्स. ठीक है, जैसे कि क्रियो मॉड्यूल एटमॉस्फेरिक रीएंट्री एक्सपेरिमेंट, व्हाट वुड इट हैव बीन? क्या हो गए? किसी तरीके से क्रू को एटमॉस्फेयर के अंदर कैसे रीएंटर करेंगे ये मेजर कर रहा होगा. उसमें क्या मेजर करेगा? एटमॉस्फेयर के अंदर रीएंटर कराते हुए क्या कॉम्प्लिकेशन होगी? फ्रिक्शन की वजह से द टेम्परेचर विल इंक्रीज. सो हाउ द टेम्परेचर विल इंक्रीज एंड हाउ टू लिमिट दैट टेम्परेचर, बस उतना आपको पता होना चाहिए कि ये करता है वो. ये नहीं कि हाउ टू लिमिट दैट टेम्परेचर, वो नहीं पता होना चाहिए आपको. फिर रियूजेबल लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर यूज किया है. उसमें क्या होता है कि द लॉन्च व्हीकल, द टिपिकल लॉन्च व्हीकल विच आई टोल्ड यू वॉज कि ये लॉन्च व्हीकल है, चार स्टेज है, और इट बर्न्स अवे एंड डिस्ट्रॉयज इटसेल्फ. बट
If it burns away and destroys itself and only that satellite is remaining, then that satellite on its own cannot return back, right? Because it will just float away in the atmosphere. So, when we are sending people to the space, we also need to bring them back. Ya fir space mein jaake ab chhod diya ki tum desh ke shaheed ho gaye ab. Paisa nahi kar sakte na hum. To isliye we need to reuse that launch vehicle. That is why we are trying to develop a reusable launch vehicle. ठीक है, रियूजेबल लॉन्च व्हीकल के अगर एक बार हमने डेवलप कर लिया तो और भी बहुत फायदे हो गए. जैसे कि जीएसएलवी और पीएसएलवी फॉर दैट मैटर, इट्स वेरी एक्सपेंसिव टू प्रोड्यूस एंड इट गेट्स डिस्ट्रॉयड. इफ वी डेवलप अ रियूजेबल लॉन्च व्हीकल, देन आर लॉन्चेस विल बी मच मोर कॉस्ट एफिशिएंट. आर लॉन्चेस विल बी रियूजेबल, वी कैन बी एबल टू डू एक्सपेरिमेंट्स ऑन देम. तो ये सब हमारे एडवांटेजेस है. ठीक है, फिर पैड अबॉर्ट टेस्ट ये आप पढ़ोगे तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है इसमें. कि इट्स अ ट्रायल रन फॉर स्पेसक्राफ्ट लॉन्च अबॉर्ट सिस्टम. कि इट इज सिमिलर टू इजेक्शन सीट फॉर फाइटर पायलट, बट इंस्टेड ऑफ इजेक्टिंग द पायलट आउट ऑफ स्पेसक्राफ्ट, द एंटायर स्पेसक्राफ्ट इज इजेक्टेड अवे फ्रॉम लॉन्च व्हीकल. कि दो चीजें हैं, एक है लॉन्च व्हीकल, एक है स्पेसक्राफ्ट. पैड अबॉर्ट टेस्ट में क्या होता है, लॉन्च के टाइम पे मुझे समझ में आ गया कि देयर इज सम इशू, सो आई प्रेस अ बटन दैट स्पेसक्राफ्ट इज इजेक्टेड फ्रॉम द लॉन्च व्हीकल. लॉन्च व्हीकल यहाँ पे जल रहा है, अपना जल के फटके खत्म हो गया, यहाँ पे ये नीचे गिर गया, तो सेटेलाइट यहाँ पे नीचे गिर के अर्थ पे रह गया. दैट इज पैड अबॉर्ट टेस्ट. तो वो आपको पता होना चाहिए कि पैड अबॉर्ट टेस्ट विद विच दिस टर्म इज एसोसिएटेड. दिस टर्म इज एसोसिएटेड विद अ मैंड मिशन टू स्पेस. ठीक है, साइंस में द क्वेश्चन आर वेरी वेरी ब्रॉड, सो they will give pad abort test and they will try to associate it with agriculture in some way. आपको इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं होनी चाहिए कि कौन सा बटन दबा रहा है, वो पीला येलो दबा रहा है या रेड दबा रहा है. बस आपको इतना अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि पैड अबाउट टेस्ट स्पेस मिशन से एसोसिएटेड है, गगनयान के कंटेक्स्ट में न्यूज में है. अगर आप इतना पता लगा लोगे योर साइंस इज सॉल्व. ठीक है, फिर पार्कर सोलर प्रूफ. नाउ वी आर मूविंग फ्रॉम इंडिया टू इंटरनेशनल स्पेस मिशन. सो the breadth is increasing, but along with the breadth, the things which we need to remember will decrease. ठीक है, जैसे कि Parker Solar Probe, what I need to remember, it's of NASA. एक तो ये कि China का नहीं है, NASA का है. दूसरा, what it aims to see Sun's corona. ठीक है, बस इतना आपको पता होना चाहिए. What is corona? Corona is a layer of sun which consists of plasma. और कोरोना इज हॉटर देन द सन स्कोर. ठीक है, बस आपको इतना पता होना चाहिए. तो मैंने कैसे याद किया इसे, पारकर. पारकर हिंदी में मतलब किसी चीज को, किसी एंड को भी पार कर गया. तो सबसे पार में क्या है, सन. तो वैसे मैंने याद किया. द मोर सिलियर योर कंसेप्ट योर स्टोरीज आर इंटरनली, द बेटर वे यू विल बी एबल टू लर्न देम. ठीक है, ऐसा नहीं कि रोट लर्निंग कर रहे हो, पारकर सन ऐसा नहीं करना है हमें. ठीक है, ठीक है यार, फिर विल क्लोज दिस क्लास हियर. रेस्ट ऑफ द पोर्शंस ऑफ स्पेस विल डिस्कस इन द सेकंड क्लास. बिफोर इट यू आइडियली शुड गो थ्रू दिस एंटायर डॉक्यूमेंट एज वेल एज योर नोट्स ऑफ द बेसिक अंडरस्टैंडिंग दैट आई हैव टोल्ड यू. इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम देन इन द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट क्लास यू डिस्कस इट विद मी, एंड अदरवाइज विल मूव अहेड विद the following topics. ठीक है, एक general overview दे देता हूं मैं, how the science module here will work. And what are the things associated with it. Science में here we discuss space, then we'll discuss biotech. You'll be getting a similar document for each of the topics that I am mentioning. We'll discuss nanotech. We'll discuss IT and communications. We'll discuss energy. And we'll discuss health. These are the broad topics, and we'll be taking a one miscellaneous class. In which some topics which are too difficult to categorize here. So
these are the broad topics that we'll be covering. In each class, you'll be getting a test, which we'll also be discussing at the end of that class. And along with that test, you'll be getting two full tests of science, as well as one test at the end of the entire current affairs syllabus. And other than these things, if you have any particular issue regarding science or regarding any other subject as well, so you can come to meet us on any day by taking an appointment. Kisi ke koi doubt hai is module ko leke ya aur kisi cheez ko leke ya in general prelims ko leke kuch bhi, to pooch sakte ho. अब समय जा चुका है डेली कवर करने का, क्योंकि अगर आप डेली कवर कर रहे हो तो आप कितने दिन का कवर करोगे? एग्जाम कब है आपका? जून 3 को है. कब तक होगा? मई 3 तक होगा. तो मई 3 तक द पीपल हु वांट टू लीव दे कैन लीव. ठीक है, इंडिविजुअल क्वेश्चन आंसर से कोई क्वेश्चन पूछना है आप रुक सकते हो, बाकियों के सुनने आप रुक सकते हो, जाना है आप जा भी सकते हो. करंट अफेयर्स क्या है? मई तक के करोगे? अब से मई तक डेली कर रहे हो आप करंट अफेयर, कितने दिन के करंट अफेयर होंगे? दो महीने के करंट अफेयर्स होंगे. सर कोई बात करनी तो आप कर लीजिए. क्वेश्चंस दिए हैं, आंसर्स नहीं दिए अभी. आंसर्स भी दे दूं? क्वेश्चंस अभी पूरा नहीं हुआ है वो, तो इसलिए मैंने कराया नहीं. आप आंसर्स भी ले लीजिए इनके. इफ यू प्लान टू कमिंग इन द सेकेंड क्लास, देन आई विल रिकमेंड यू नॉट टू गो थ्रू दोज आंसर्स. और अगर आप प्लान कर रहे हैं कि आखिरी क्लास है तो फिर ठीक है, एक एक लेके पीछे पास ऑन कर दो. वंस वी आर डन विद दिस मॉड्यूल, सम ऑफ द क्वेश्चंस, द टॉपिक्स व्हिच वी हैव कवर्ड, आई विल होप दैट यू विल बी एबल टू आंसर दोज क्वेश्चंस एंड द क्वेश्चंस इन सम अदर टेस्ट सीरीज ऑल्सो. उसके अलावा ये भी ले लो, एक एक लेके पीछे पास कर देना. उस हो गया क्या सबका? सबको मिल गए आंसर्स? पीछे पास करना है. तो फर्स्टली शुड वी कवर ईच डे डेली, तो उसका टाइम गुजर चुका है. हाउ टू कवर करंट अफेयर्स नाउ इज टू फॉलो वन सोर्स, दैट सोर्स कैन बी द करंट अफेयर्स विच वी प्रोवाइड यू हेयर एज वेल, एंड टू अंडरस्टैंड एंड मेमोराइज ईच ऑफ देम. उसके अलावा द टेस्ट विच यू अटेम्प्ट, जो जो आपको नया मिले उसी में नोट डाउन कर लो आप करंट अफेयर्स को. कैसे याद करना है, हर सब्जेक्ट की स्ट्रेटेजी अलग है. जैसे साइंस की स्ट्रेटेजी मैंने अभी थोड़ी बताई है और आगे भी चलती चली जाएगी, तो आपको सब्जेक्ट वाइज पूछना पड़ेगा.